Good morning to all. Today I welcome you to the workshop of Entrepreneurship Skill, Attitude, Behavior Development organized by the Postgraduate Department of Economics under the aegis of Institution Innovation Cell 5.0. The Postgraduate Department of Economics was established in 1968. Economics Honours was introduced in 1991 and its second unit was added in 2004. The department introduced post-graduation in the year 2012, and the department has time and again proved its mantle to the institution by our students securing top positions in the university examinations. The students of MA has bagged 8 university positions in the year 2017-18 and 4 university positions in the year 2018-19 and 2021. The Ministry of Human Resource Development, now known as the Ministry of Education, with the vision of creating and promoting the culture of innovation amongst institutions of higher education, has founded the MHRD Innovation Cell. MCMDAV College for Women is privileged to be amongst the 1600 institutions selected to take this vision forward. Institutions Innovation Council of the College was established on 21st November 2018. Since its inception, IIC has been conducting various workshops, seminars, and activities to encourage, inspire, and nurture young students by supporting them to work with new ideas. IIC is working to enhance entrepreneurial skills, and this workshop is the testimony of it. IIC 2.0 for the year 2019-20 and IIC 3.0 for the year 2021 bagged a 4-star rating. For the session 2021-22, IIC 4.0 got a 3.5 stars rating. The IIC of MCMDAV College works under the able guidance of its president, Dr. Nisha Bhargav, and vice president, Dr. Indu Arora, and the convener, Dr. Neetu. For this workshop, Dr. Amandeep Kaur, Ms. Chris Bindra, and Ms. Sonali are the coordinators of this workshop. Now, it's my honor to welcome our first keynote speaker, Mr. Paramjeet Singh. Sir is the founder and director of Regional Center for Entrepreneurship Development, RCED, and he is an epitome of hard work, optimism, and success. He has secured masters in economics. Prior to becoming a successful entrepreneur, he was a banker by profession. RCED, since its inception, is helping youth by motivating and assisting them to set up their own enterprises or get placement after undergoing entrepreneurship and skill development programs. RCED is having its presence in the states of Punjab, Haryana and Himachal Pradesh, Uttar Pradesh, Maharashtra, Uttarakhand, Rajasthan, Delhi and Union Territory of Chandigarh and Jammu and Kashmir. His accomplishments speak for himself. In 1992, he was declared Best Motivator of India in helping and encouraging people become entrepreneur by Entrepreneurship Development Institute of India and Industrial Development Bank of India. Further, in 2016, Mr. Paramjeet Singh bagged a National Award for Best Entrepreneur in Promoting Micro-Enterprises under PMEGP by Ministry of MSME, Government of India, and KVIC, Government of India Award for which was presented by Shri Narendra Modi, Prime Minister, at Ludhiana. He has conducted a number of programs with various institutions, colleges and corporates for spreading awareness on entrepreneurship. He is a visiting faculty with a number of universities and colleges across the region. And I would like to go slightly different from the script, and I want to add, and he is a wonderful orator, and I've been privileged enough to be a part of his workshop before also, and I'm sure you will enjoy this session. I welcome you, sir. Thank you. Thanks to all. Huh? So I love to come to this office, this college, because for the past so many years I'm associated with the college. Huh? So once I was conducting one program at the time. This is Bedi was the principal of this college. So we conducted one program on the entrepreneurship development for the people from the Chandigarh. And when we were having the Vendicity function, the madam said, I'll invite somebody for the Vendicity function and you need not to invite some. Anyway. So I told madam that Mr. Chosin, I will tell you later on.
And the day was on Basant Panchami, and we were having that graduation function, and more than 5,000 students of this college. They were wearing that white suit and yellow dupatta. They came, and madam said it is still secret who will be coming. Hai na? So we were waiting for the chief guest, and ultimately madam Punit Bedi, she came with the chief guest, and the chief guest was Sartaj. Hai na? Hai na? Sartaj. And when the Sartaj came, those 5,000 girls, they saw, well, they sing so many songs with him, and there was no music, but everybody was enjoying. Hai na? So since then, I am coming and conducting programs for the faculty, for the students. And I assure you one thing, that you are not going to lose anything. And you will be grateful to the principal madam, you know, who is not here, and the head of department and the faculty members, that they gave you this opportunity. Because I also did economics, MA economics, MPhil economics, but we never got this opportunity that somebody is coming and talking about entrepreneurship. At that time, it was not required also, but we never got the opportunity. You are getting the opportunities. You will be able to know that what entrepreneurship is and what we can do, how we can enter into that. And I am telling you, entrepreneurship is a field which is a fantastic. Usko koi match nahi hai na? Okay. One thing I want to tell you, that I am not a teacher. Hai na? Teachers, professors, lecturers, hai na? They can talk for 30 minutes, 45 minutes, hai na? 50 minutes, and they speak very nicely. And I am a person who is dealing with the public. And the people who are dealing with the public, they can't talk for 35 minutes. Hai na? They can talk for 3 hours. 4 hours, 8 hours, and 10 hours. And I'm taking sessions for 10 hours also. And there are number of universities where I'm taking the paper of MBA one semester within 3 days. Na? Starting the session at 9, closing at 6, and next day 9, 6, na? Chalta hai. But aapka 9 to 6 nahi hai. We'll be having a session here over here from 9:30 to 3:30. Three sessions we'll be having, and you're not going to lose anything. Ye pakka hai. Agar kuch lose karoge, to I'll be standing outside. You can penalize me, hai na? Penalty mein le lunga aapse jeeti, hai na? So I did my economics, MPhil, and after that I thought, what should I do? Sochne ki zarurat hi nahi thi. The next day I got the opportunity in a bank. I was appointed at that time, because whosoever was doing degree, diploma, to immediately they get the degree, hai na? They get the admission. At that time there were only three engineering colleges in this part of the country. One, Thapar Institute of Engineering Technology at Patiala, Punjab Engineering College at Chandigarh, and there was one more engineering college at Ludhiana, that is Guru Nanak Engineering College. Three engineering colleges were there in Punjab and Chandigarh, and one was at Kurukshetra Engineering College. There was no engineering college in Himachal, no engineering college in J&K, koi tha hi nahi. People used to come and they used to do the degree karte the, degree karne ke baad they become, kya bante the, SDO. Nobody was saying ki hum degree karne ja rahe hain, B.Tech, na, B.E. आज तो बोलते हैं, but at the time nobody was saying कि B.Tech, B.E. they were becoming SDO immediately. People who were not getting admission in these colleges, they used to go to Bidar. है ना? There was a college with the name of Guru Nanak Engineering College. शायद बेड़ा आपको याद होगा ना? Guru Nanak Engineering College at Bidar. And majority of people from Punjab, Haryana, they used to go there from Himachal also. And after doing the degree, they come back and immediately they get the jobs. आज की डेट में जितने लोग आपको मिलेंगे टॉप लेवल पोजीशंस पे, दे आर द प्रोडक्ट ऑफ आइदर पैक और थापर और गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज और फ्रॉम द बिदर इंजीनियरिंग कॉलेज चल गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज. तो डेज आर ओवर नाउ. टुडे देर आर 250 इंजीनियरिंग कॉलेज इन पंजाब, है ना जी. पत्थर उठाओ तो देर इंजीनियर, है ना. छोटा पत्थर उठाओ तो और कुछ मिल जाएगा ना. तो देर आर इंजीनियरिंग कॉलेजेस, है ना. एंड व्हेन वी वर स्टडीइंग देर वाज वन यूनिवर्सिटी इन हिमाचल प्रदेश वाज एचपी यूनिवर्सिटी, है ना, HP University. And the total population of the state was 46 lakhs in 1981. I'm talking about it. 1981, the population was 46 lakhs, and 2011, the population was changed. Okay, it was 64 lakhs. And at that time, there was one university. Today, there are 19 universities. Hai na? And people, 19 universities, mein kya ho raha hai, pata hai? We are doing engineering, we are doing everything, And uske pucho kitne bacche, to kehte hain ji only 500, hai na? 500 students in a university aaj ki date mein chal rahe hain. 250 engineering colleges in Punjab, 275 engineering colleges in Haryana, and there are large number of colleges in J&K also, it's everywhere. Earlier, people who was interested to do apna B.Ed karna chahte the, they used to go to J&K, and J&K se wapas aate the, teacher ban jate the. So now today, after B.Ed, there's no teacher. After nursing, B.Sc. nursing, nobody's nurse.
After MBBS, nobody is a doctor because he has to go for the super specialization. And if 50 candidates are doing MBBS, so 10 people they'll be getting admission in either in MD or MS. So where 40 will go, you know, they'll be sitting idle. You know? It is happening with everybody. You know? It is happening with everybody. So now days are over. जो हमारे टाइम पे था वो हमारे था कि व्हेन वी केम 85 आई गॉट द जॉब नेक्स्ट डे देयर वाज एडवर्टाइजमेंट इन न्यूज़पेपर एंड व्हाट वाज दैट एनीबॉडी इज लेफ्ट ऑफ 1985 बैच इफ एनीबॉडी इज लेफ्ट दे कैन कम एंड जॉइन द जॉब इमीडिएटली वी गॉट द जॉब बिकॉज वी फोर और फाइव पीपल वी डिड एमफिल इन इकोनॉमिक्स एंड इमीडिएटली गॉट द जॉब नेक्स्ट डे है ना बट इट इज नॉट गोइंग टू हैपन टुडे एनी गर्ल सिटिंग ओवर हियर टुमारो मॉर्निंग इफ शी विल बी गोइंग फॉर द interview, she'll be appearing for the interview, she's going to compete with the people who have passed the similar examination or higher examination 10 years back, 15 years back. And after your brief resume, the first question the interview committee is going to ask, what is that? Do you have any experience? Do you have any experience? Because 95% of the people will be coming and appearing for the interview, they are the people who passed that examination 15 years, 20 years back. है ना हमारे टाइम पे 18 टू 25 वाज द एज ग्रुप है ना उसके बाद 18 टू 28 एंड देन 18 टू 30 देन 18 टू 35 18 टू 45 चल रहा है आज की डेट में गवर्नमेंट जॉब्स के लिए इफ यू वांट टू अप्लाई द पीपल हु आर इन द एज ऑफ 18 टू 45 दे कैन अप्लाई एंड थोड़े दिन के बाद फिर डिमांड कर रहे हैं लोग इसको बढ़ा दो तो इट इज गोइंग टू हैपन 18 टू 50 एंड व्हाट इज गोइंग टू हैपन पापा डॉटर सन तीनों इकट्ठे वी आर कैंडिडेट्स है ना इट इज गोइंग टू हैपन बिकॉज ये होने वाला है ना जी होएगा तो इट इज वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट है ना बट बहुत कुछ अच्छा भी है यहाँ पे वी हैव टू एक्सप्लोर दैट बिकॉज वी कुड रियलाइज व्हाट इज दैट है ना उसके लिए बात करेंगे व्हाट इज एंटरप्रेन्योरशिप व्हाट इज द नीड फॉर एंटरप्रेन्योरशिप व्हाई वी शुड ऑप्ट फॉर एंटरप्रेन्योरशिप व्हाट आर द चांस इन बिकमिंग एंटरप्रेन्योर एंड सो मेनी इन्फॉर्मेशन आई विल बी गिविंग यू टुडे है ना All three people they'll be giving you, and then finally we'll be telling you what type of initiatives government of India has taken. But people are not aware. Till today, people are not aware. They can't take the facilities, and if you'll not be able to take the facilities, facilities are being enjoyed by those people who don't require these facilities. So, फिर उससे फायदा तो नहीं हुआ ना जी? We'll be the loser, है ना? ठीक है? मेरी आवाज़ ठीक है? चलेगी? चलेगी ना? बिल्कुल सोना नहीं है. मैंने भी नहीं सोना, आपने भी नहीं सोना. मैं ना सोने ही दूँगा नहीं ना? But अल्टीमेटली वॉट बेसिकली वी आर थिंकिंग दैट इट शुड बी इंटरेक्टिव है ना इंटरेक्टिव तो अभी तो मैं आपका इंटरेक्शन वैसे ले लूँगा ना है ना द डीलिंग द पीपल हु आर डीलिंग विद द पब्लिक दे लुक एट द पब्लिक है ना एंड देन दे टॉक है ना तो लुकिंग एट यू मीन्स आपकी शक्ल से पता चल जाएगा कि वेदर यू आर इन्वॉल्व नॉट है ना बट इनकेस यू फील लाइक आस्किंग एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क बट अगर अभी नहीं पूछोगे तो इन द थर्ड सेशन विल बी सिटिंग फॉर एटलीस्ट फॉर वन आवर्स एंड विल बी giving replies to all your queries so that nothing should be left behind ki aapko jo pata nahi chala to baat nahi bane na because if you go today and if you not start thinking of entrepreneurship to fir baat banegi nahi na is session ki jo inhone karwaya hai na session ka maza tabhi aayega ki entrepreneurship ki baat kare and whenever I take abhi to aap bacche baithe ho students baithe ho I have taken so many sessions of the faculty फैकल्टी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम आई हैव डन एंड उसकी अचीवमेंट ये है कि नंबर ऑफ फैकल्टी मेंबर्स है जी आफ्टर माय सेशन दे लेफ्ट द जॉब है ना दे स्टार्टेड द वेंचर अब मैं इनको नहीं बोल रहा बट वैसे बोल रहा हूँ ना तो दे लेफ्ट द जॉब एंड दे स्टार्टेड द वेंचर है ना आई ऑल्सो आई वॉज डूइंग गवर्नमेंट जॉब थोड़ा सा ब्रीफ में बताता हूँ सो दैट यू द क्वेश्चन विच यू आर गोइंग टू आस्क वो पहले मैं आपको जवाब देने वाला हूँ ना बिकॉज आई ज्वाइन जॉब 1985 डूइंग जॉब विद पंजाब नेशनल बैंक आई एम फ्रॉम शिमला तो शिमला छोड़ना नहीं चाहता बेटा आपके लिए सीट नहीं है ना आप ये चेयर ले लो यहाँ से ये चेयर पड़ी है ना है आपकी चेयर पड़ी हुई है पड़ी एक बड़ी आओ बेटे उस पर आओ बेटे आप भी बैठो कहीं है ना ये चेयर पड़ी एक पुत्र बेटे कम हेयर अच्छा आपने फोटो लेनी है फिर ले लेंगे खड़े खड़े होकर बीच में आज पुत्र आज है ना और देखो कितनी चेयर है ये भी दे दो बेटे एक दो चेयर दे दो उधर सॉरी आप तो खड़े रहेंगे ना बैक है ना तो डॉक्टर डवीज मी दैट ट्रेवलिंग इन द हिमाचल प्रदेश विल बी वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू यू हैव टू लीव तो शिमला में पहले मैंने पंजाब नेशनल बैंक छोड़ा बिकॉज आई वॉन्ट टू स्टेट शिमला तो आई ज्वाइन इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है ना आई गॉट अपॉर्चुनिटी ओवर देयर एंड इमीडिएटली ज्वाइन दैट ऑर्गेनाइजेशन बट 1985 से लेके चलता रहा वो बट 1988 जो बैकेक हुआ तो आई हैव टू लीव शिमला आई केम टू चंडीगढ़ अगेन गॉट अपॉइंटमेंट विद इंडस्ट्रियल फाइनेंस ऑफ इंडिया
ठीक है. आई यूज टू कंडक्ट प्रोग्राम्स, आई यूज टू प्रमोट नंबर ऑफ स्कीम्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. एंड 1992 फॉर द फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे केम अप विद अवार्ड एंड दैट अवार्ड वॉज फॉर द बेस्ट ट्रेनर मोटिवेटर ऑफ द कंट्री. 1992 500 पीपल फ्रॉम द इंटायर कंट्री दे अप्लाइड फॉर दैट अवार्ड एंड मेजोरिटी ऑफ पीपल फ्रॉम IITs एंड बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस. 500 में हमने भी अप्लाई कर दिया एंड अल्टीमेटली 50 में से 10 पीपल, 500 में से 50, 50 में से 10 एंड 10 को फाइनली इंटरव्यू के लिए कॉल किया. बॉम्बे में इंटरव्यू कमेटी वॉज सिटिंग, IDBA चेयरमैन, SIDBI चेयरमैन, वन फेलो फ्रॉम US एंड वन फेलो फ्रॉम कहीं कहीं और से और एक IMM अहमदाबाद से. तो जब इंटरव्यू हुआ तो आई वेंट फॉर द इंटरव्यू बिकॉज आई गॉट द इंटरव्यू कॉल. तो जब मैंने देखा सब लोग बड़े 50 साल 60 साल के, इन 1992 थोड़ा वो काली थी है ना, तो यंग थे हम, है ना, तो मैंने कहा इनके सामने क्या स्टैंड करते हैं. बट अल्टीमेटली 6 दिसंबर 1992 द अवार्ड वॉज टू प्रेजेंटेड बाय मिस्टर नरसिम्हा राव, उन्होंने प्रेजेंट करना था. बट उसी दिन 6 दिसंबर 1992 बाबरी मस्जिद कांड वो हो गया. तो ही कुडंट कम, आई रिसीव्ड अवार्ड फ्रॉम समबडी एल्स बट दैट अवार्ड वॉज गिवन टू मी, है ना. आई वॉज द फर्स्ट बेस्ट ट्रेनर मोटिवेटर ऑफ द कंट्री, वो अवार्ड मिल गया. वहाँ से लेके आया अवार्ड, हिमाचलों ने अपना अवार्ड दिया, पंजाब ने अपना दिया, चंडीगढ़ ने अपना दिया, हम बड़े खुश हो गए, कमाली हो रहा है ना. एंड आई यूज टू गो फॉर द क्लासेज एंड वेन आई यूज टू टेक द क्लासेज द पीपल यूज टू इंट्रोड्यूस मी दैट ही इज द पर्सन हु रिमेन बेस्ट एंटरप्रेन्योर, ही मोटिवेटर एंड ही हैज मोटिवेटेड सो मेनी पीपल, दे हैव स्टार्टेड देयर वेंचर. तो क्लास के अखीर में कुछ लोग पूछते थे, सर यू नो मार्केटिंग, यू नो अकाउंट्स, यू नो फाइनेंस, यू नो बैंकिंग, यू नो एवरीथिंग, बट स्टिल यू आर डूइंग जॉब एंड टेल अदर्स दैट यू शुड स्टार्ट योर वेंचर. 1992 के बाद ये होना शुरू हो गया, बहुत बुरे हाल हो गए. 1995 व्हेन माय डॉटर शी वाज इन फर्स्ट क्लास एंड माय सन हु वाज इन प्लेवे, तो मुझे लोगों ने बहुत बोलना शुरू कर दिया, तो आई लेफ्ट माय जॉब एंड द पीपल हु आर डूइंग जॉब उनके पास पैसा तो होता ही नहीं. 1995 आई लेफ्ट जॉब इन मार्च एंड स्टार्टेड वन वेंचर ऑफ माइन विद 2 लाख रुपीज मैंने बैंक से लिया और स्टार्ट किया ऑटोमोबाइल के पार्ट्स बनाने के लिए. वो बहुत बढ़िया चला. मार्च में आई थॉट कि दैट इज डूइंग वेल, तो आई कॉल माई ब्रदर हु वॉज इन हिमाचल प्रदेश डूइंग स्टडीज, उसको हिमाचल से बुलाया, उसको बोला ये संभाल एंड मैं आई एम गोइंग टू डू समथिंग. 2.5 रुपए का एक पेन परचेज किया, आई फ्लोटेड वन ऑर्गेनाइजेशन विद द नेम ऑफ रीजनल सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट. ये NGO बनाया और इसमें काम शुरू 2.5 रुपए के पेन से. आज इसी टर्नओवर इज इन करोड़ है ना, और हर जगह काम करता हूँ. पर पैशन एक ही है कि वेयर एवर आई गेट द अपॉर्चुनिटी, जैसे मैडम ने बोला आ जाओ, मैं कहा गया है ना, अभी ये अभी मैसेज आया LPU आ जाओ, आ जाओ कल पहुंच जाएंगे ना. मतलब कि एवरी डे आई एम रेडी टू गो एनी वेयर टू टॉक टू द स्टूडेंट्स, बिकॉज अगर स्टूडेंट्स कुछ करेंगे तो कमाल हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होने वाला कमाल, है ना. तो 1995 आई स्टार्टेड दिस वेंचर एंड वो बहुत बढ़िया चल पड़ा ठीक ठाक. एंड इन उसके बाद लोगों ने आना, आई यूज टू कंडक्ट ऑन प्रोग्राम्स ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, सारे प्रोग्राम करता था. तो आई यूज टू कंडक्ट प्रोग्राम्स फॉर द फार्मर्स ऑल्सो, एंड फार्मर्स को आज बोलते हैं आप, हम तो मैं पहले से बोलता था कि आप सबसे पूर रहोगे, दुनिया की बेस्ट आइटम इज बींग प्रोड्यूस्ड बाय फार्मर्स, है ना, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे वो हॉर्टिकल्चर है, चाहे वो कोई भी है ना, वेजिटेबल है, जो भी प्रोड्यूस करते हैं बेस्ट आइटम्स आर बींग प्रोड्यूस्ड बाय द फार्मर्स, बट वो सबसे गरीब है. क्यों, रीजन एक बता दो, इकोनॉमिक्स के बच्चे हो, व्हाई दे आर पुअर है जी. ये और कारण क्या हो सकता है, चेन है पूरी एक बनी हुई, तो दे हैव टू सेल देम, हां जी, प्रोड्यूस एट अ लोअर प्राइस एंड व्हिच दे सपोज लाइक आशीर्वाद सेलेक्ट आटा इज समथिंग लाइक वीट इज दे परचेस वीट एट अ लोअर प्राइस एंड दे सेल इट एट अ हायर प्राइस आफ्टर रिफाइनिंग इट. ओके, दैट्स गुड, कंटीन्यूअस चेन एंड दैट्स गुड, सो द रिच आर गेटिंग रिचर एंड द पुअर आर गेटिंग पुअर. गुड, थैंक यू. सिंपल छोटा सा एक है ना, यू पिक एनी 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 चीज, ये पकड़ लो, उठा लो, कुछ भी उठा लो, कॉपी उठा लो, पेन उठा लो, कोई भी एनी थिंग, इवन शूज, उस पर लिखा होता है नीचे MRP. MRP लिखा होता है, MRP मीन्स मैक्सिमम रिटेल, रिटेल पे. हु फिक्स दैट, कौन फिक्स करता है जी, कौन करता है, प्रमोटर, प्रोड्यूसर. कभी ऐसा हुआ है लक्स, हमाम, पियर्स, ये सूप हैं सारे के सारे, इनका रेट एक क्यों नहीं, नहीं है ना, डिफरेंट है ना रेट, कॉलगेट का है ना, और जितनी पेस्ट है फॉरेंस की ले लो, किसी की भी ले लो, तो उनके रेट्स अलग अलग है ना, कौन फिक्स करता है ना जी. वो आपने पेंट डाली, मैंने पेंट डाली है, इसका रेट किसने फिक्स किया, जिसने प्रोड्यूस किया. एवरीबॉडी हूसोएवर इज प्रोड्यूसिंग एनी आइटम इन द वर्ल्ड, वो अपना लगाते हैं MRP एंड MRP इंक्लूड्स एवरीथिंग, ऑल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट,
है ना, सारी कॉस्ट के बाद प्रॉफिट इसी बेस पे करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं. तो नाउ एमआरपी इज बीइंग फिक्स्ड बाय द प्रोड्यूसर. दुनिया की एक वस्तु है जी जिसपे हाँ जी एमआरपी नहीं लिखा जाता है जी, उस पर क्या लिखा जाता है, एग्रीगेटेड प्रोड्यूस पे लिखते हैं एम एस पी. एस पी स्टैंड्स फॉर मिनिमम सपोर्ट प्राइस. जो गिर रहा है उसको सपोर्ट देनी है ना, और ये सपोर्ट प्राइस फिक्स कौन करता है, वो करता है जो उसको प्रोड्यूस नहीं करता. एंड मे बी सम आईएएस ऑफिसर, मे बी सम अदर ब्यूरोक्रेट, वो ही इज लुकिंग एट द कंप्यूटर कि लास्ट ईयर रेट क्या था, इट वॉज 18 रुपीज है ना पर केजी, इसको 20 कर दो, उसे कर दिया. उसे कभी ये नहीं देखा कि फार्मर ने कितनी इसमें है जी इनपुट डाला है ना, इनपुट आउट चलता है ना हमारा यहाँ पे इकोनॉमिक्स में, वो नहीं चलता. और बिटिया बहुत बढ़िया इसने जवाब दिया, और वो क्या किया, समबडी परचेज दैट वीट फॉर 18 रुपीज और उसको प्रोसेस किया, और प्रोसेस करने के बाद ये तो आगे पहुंच गए, आटा बना दिया इन्होंने, तो दलिया बन जाए तब भी क्या है, दलिया बन गया. और दलिया बनाने के बाद पूछा अपनी बीवी को नाम क्या है, तो उसने बोला सीमा मधु. वो प्लास्टिक के लिफाफे लगाया, मधु दलिया, सीमा दलिया. एंड दलिया इज कॉस्टिंग 65 रुपीज पर केजी, 18 रुपए लेके है ना, वो 65 रुपीज, उसको थोड़ा सा और प्रोसेस किया, ये क्या बन गया, रेडी टू ईट आहार दलिया, इट इज कॉस्टिंग 265 रुपीज पर केजी. तो फार्मर्स ये आज बिल्कुल ठीक कह रही है बेटिया, क्या बोला, किसका आटा खाते हो. नोबडी सेज किसान का खाते हैं, क्या बोलते हैं, आशीर्वाद का खाते हैं ना. आशीर्वाद कौन है, हुज प्रोसेसिंग है ना, वो प्रोसेसिंग करता है जो आने वाले टाइम पे जूस खाएंगे, सेब खाएंगे, किसका, पहाड़ियों का नहीं, अडानी का है ना. इट इज गोइंग टू हैपन. ये हो रहा है आज भी होगा. पर मैं उनको फार्मर्स को बोलता था, एड वैल्यू इन योर प्रोडक्ट. जब तक वैल्यू एडिशन नहीं करोगे तो बात नहीं बनेगी. वैल्यू एडिशन की बात चलती है ना इकोनॉमिक्स में, एड वैल्यू. जब वैल्यू एड करोगे तो आपको कोई बीट नहीं कर पाओगा, एंड यू विल बी एबल टू पुट एमआरपी. और जब एमआरपी आप फिक्स करोगे तो दुनिया खाने को तैयार है. 138 करोड़ पीपल दे लिव इन माई कंट्री. सबको पहले सबसे क्या लगता है, कपड़ा तो बाद में डालते हैं है ना, बच्चा रोता कहता है भूख लगी है, इसको दे रहे हो कुछ खाने को है ना, है जी, नहीं है नॉलेज. दस्तू बेटे, वो नॉलेज किसने देना है, वो आपने देना है, मेरे देना है, सबने देना है, मिलकर देना है हमने. हम देंगे तो बात बन जाएगी. तो ये नॉलेज में जब देता था उनको, तो पीपल यूज टू आस्क मी, सर बताओ क्या करें. तो उनको बोलता था, वन डू वैल्यू एडिशन, एंड सेकेंड डू अलाइड एक्टिविटी. अलाइड एक्टिविटी क्या, सेरिकल्चर करो, एपिकल्चर करो, हॉर्टिकल्चर, ऐसा कुछ भी करो है ना, इवन एनिमल हस्बेंड्री का कोई भी काम करो करो. तो कुछ लोगों को प्रमोट किया, तो दे स्टार्टेड वन वेंचर, बी कीपिंग है ना, प्रोड्यूसिंग हनी. हनी प्रोड्यूस करना शुरू किया, एंड इन 2008-09 दे केम टू माई ऑफिस, कहते हियर इज हनी, एड वैल्यू इन दिस. मैंने कहा जी मैं क्यों करूं, 2008 कहते हियर इज हनी, एड वैल्यू इन दैट. मैंने कहा मैं क्यों करूं, आप करो. कहते नहीं आप करके बताओ फिर हम करेंगे. एंड इन 2008-09 आई अवेल्ड अगेन लोन ऑफ 9,75,000 rupees एंड स्टार्टेड वन वेंचर ऑफ माई ओन एट शिमला. शिमला वॉज माई बर्थ प्लेस, आई वॉन्टेड टू बी कनेक्टेड विद शिमला. तो शिमला में एक माल रोड पे एक छोटा सा 2008-09 में 9,75,000 rupees लेके एक वेंचर स्टार्ट किया, उसका नाम रखा हनी हट. टी विद हनी, कॉफी विद हनी, आइसक्रीम विद हनी, एवरीथिंग विद हनी, इवन कॉस्मेटिक विद हनी, नट्स विद हनी. और शिमला में चलाया, शिमला से ऋषिकेश, ऋषिकेश लक्ष्मण झूला, राम झूला, नैनीताल, मसूरी, एंड करते करते मनाली, चंडीगढ़, जलंधर, अमृतसर, सब जगह किया. एंड 2016 मिस्टर मोदी केम टू लुधियाना एंड प्रेजेंटेड ए अवार्ड. वो अवार्ड था बेस्ट एंटरप्रेन्योर ऑफ द कंट्री है ना, हनी हट के लिए मिल गया ना. हनी हट आज भी जाओ तो दुनिया उसको कहती कमाल हो गया. टी विद हनी, कॉफी विद हनी, एवरीथिंग विद हनी, वो मिल रही है. वैल्यू एडिशन वो कर दिया. तो वो जो क्वेश्चन उसे लोग पूछते थे कि आप कर सकते हो या नहीं कर सकते, तो मैंने कहा मैं कर सकता हूं, और मैं कर सकता हूं, आप भी कर सकते हो. सेकेंड, व्हेनेवर आई एम गोइंग टू इंजीनियरिंग कॉलेजेस, तो मेजोरिटी ऑफ पीपल थिंक कि यूनिट्स आर बीइंग सेट अप बाय इंजीनियर्स. आप भी ये समझते हो सारे, जितने लोग आप बैठे हो यहां पे ना, आप सबके मन में एक ही होता है कि इंडस्ट्री सेटअप करना इट इज ए जॉब ऑफ इंजीनियर. बट मैं सच बताता हूं आपको कि ये जॉब इंजीनियर्स की नहीं है, इट इज ए जॉब ऑफ नॉन इंजीनियर्स. नॉन इंजीनियर्स, इंजीनियर्स आर गोइंग टू वर्क फॉर यू, वो वर्क करेंगे आपके पास. और आज की डेट में इट इज ए रिकॉर्ड, नॉट मोर देन 2-4% पीपल ऑफ टेक्नोक्रेट जो है वो रन करते हैं. आज भी इंडस्ट्रीज रन की जाती हैं, वो रन करने वाले कौन है, हु आर नॉन टेक्नोक्रेट्स.
आपको बीए मिलेंगे, एमए मिलेंगे, एमफिल मिलेंगे, पीएचडी मिलेंगे, बट दे आर नॉट इंजीनियर्स। दसवीं पास, अनपढ़, आठवीं पास, जितने भी लोग हैं मिलेंगे। जब आपको आगे एग्जांपल दूंगा आपको पता चल जाएगा कि आज मैटर नहीं करता कि आप डॉक्टर हो या नहीं डॉक्टर हो, आज बड़े बड़े हॉस्पिटल आप रन करते हो, है ना। आईवीवाई सुना है, हॉस्पिटल यहीं पे है ना, ओनर इज मैकेनिकल इंजीनियर, है ना। ये 40 सुने हुए जो चला रहे हैं, कौन चला रहे हैं, बाबे थे, कभी कुछ नहीं करते थे, इन्होंने चला दिया ना। और आज कितने हॉस्पिटल्स हैं, आज कितने नर्सिंग होम्स है, दीज आर बींग रन बाय दोज पीपल। एक उन्हें से मेरा दोस्त है, 5 हॉस्पिटल वो कलकत्ता में रन करता है और एमए पॉलिटिकल साइंस है वो, है ना। कोई रोक नहीं सकता, नहीं रोक सकता। ये तो जितने लोग इंजीनियरिंग करके आते हैं इनको तो डर पड़ा रहता है कि हमारे तो पैसे बहुत लग चुके हैं, कैसे इसको लिया जाए। तो इमीजिएटली दे ऑफ फॉर द जॉब, हम ना भी करें तो बात बन जाएगी। तो आज तक की डेट में ये इंपॉर्टेंट था कि मेजोरिटी ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप जो थी ये किन्होंने की थी, नॉन टेक्नोक्रेट्स ने की थी। पर आज ये हमारे पता नहीं क्यों यहां बढ़ चुका है कि जो इंजीनियर्स हैं वो इंडस्ट्री लगाएंगे, नहीं लगाएंगे वो तो लगा ही नहीं पाएंगे, हम लगाएंगे, हम उनको मैनेज करेंगे। ये इंपॉर्टेंट थिंग थी, तो आज हम इसके ऊपर बात करते हैं। नाउ जितने लोग आप बैठे हो, आप सब में, मैं भी बैठा हूं यहां पे, और सपोज यहां पे जो मम्मी पापा एंड फ्रेंड्स दे आर ऑल्सो सिटिंग, वन थिंग इज कॉमन, वहीं से स्टार्ट करते हैं। हम सब में एक चीज कॉमन है, क्या कॉमन है, है जी, कॉमन क्या, व्हाट इज कॉमन इन ऑल द पीपल सिटिंग ओवर हियर। और ये सोचो कि वो एमसीएम के नहीं है, आउटसाइडर ऑल्सो दे आर सिटिंग विद अस, है ना। वो कौन लोग हैं, वो जो मर्जी है बैठे हुए ना, उन सब में हम में क्या कॉमन है। मैं आई एम सिटिंग ओवर हियर, मैं आपके साथ बैठा हूं, मेरे में भी वो कॉमन चीज है। अब ये ना बोलना तू इकोनॉमिक्स पर रखी है तो वो कॉमन है ना, बट क्या, व्हाट इज दैट कॉमन, हम सब में कॉमन क्या है। नेशनैलिटी, ओके, और हाँ जी बोलिए, और क्या है, व्हाट इज कॉमन। चलो ह्यूमैनिटी ले लो पूरी की पूरी, यहाँ पे सब लोग वर्ल्ड से भी लोग बैठे हुए हैं, हम सब में एक ही चीज कॉमन है, वी ऑल आर लुकिंग फॉर, हम कुछ ना कुछ ढूंढते हैं और एक ही चीज ढूंढते हैं, वो क्या है, वी ऑल आर लुकिंग फॉर सक्सेस। हम सब में एक चीज कॉमन है, सक्सेस। माई मम्मा इज ऑल्सो लुकिंग फॉर सक्सेस, माई पापा इज ऑल्सो लुकिंग फॉर सक्सेस, माई ब्रदर इज ऑल्सो लुकिंग फॉर सक्सेस, माई वाइफ, माई डॉटर, माई सन, दे आर ऑल्सो लुकिंग फॉर द सक्सेस। एक चीज कॉमन है, वॉट इज दैट, सक्सेस। बट सक्सेस में एक चीज बड़ी जुड़ी हुई है, सक्सेस डिफर फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, है ना जी, सक्सेस डिफर फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। बट व्हेन वी टॉक अबाउट इंडिया, 95% ऑफ द पीपल दे रिमेंड अनसक्सेसफुल इन देयर लाइफ। सक्सेस इज नथिंग टू डू विद योर कद, सक्सेस इज नथिंग टू डू विद योर एज, है ना, वेट के साथ भी नहीं लिंक करता है कि जी पहले मेरा छोटा ऐसा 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 हो गया, पहले दाढ़ी नहीं थी, अभी काली आई, फिर व्हाइट आई, फिर व्हाइट को मैंने फिर काली कर दिया और फिर चले गए। ये कुछ नहीं है, ये सक्सेस नहीं है, सक्सेस इज समथिंग एल्स। 95% पीपल दे रिमेन अनसक्सेसफुल इन द लाइफ, आने के बाद चले गए, वो बात नहीं बनी, बट बात तब बनी थी कि वेदर यू हैव सक्सेडेड। और सक्सेस आपकी कौन दिखाएगा, सक्सेस कोई और दूसरा नहीं दिखाता, आप खुद देखते हो। और क्योंकि सक्सेस उसको मिलती है, हाँ जी, सक्सेस उसको मिलती है, हाँ जी, किसको मिलती है, जिसको डेफिनेशन ऑफ सक्सेस आती है। टुडे सपोज वी ऑल आर सिटिंग, मैं ये बैठे, शी स्कोर 90%, शी स्कोर 95%, शी स्कोर 85%, आई स्कोर 40%, है ना। अब जाके देखो तो ये रो रही है, 90% पे रो रहे हैं, 95 पे रो रहे हैं, ये 85 पे रो रही है, एंड आई एम डांसिंग एट 40, है ना। क्यों, क्योंकि क्या था, मेरा 40 टारगेट था, इनका टारगेट कुछ और था। तो आज इंपॉर्टेंट क्या है, डेफिनेशन ऑफ सक्सेस मीन्स टू अचीव दैट पर्टिकुलर गोल टारगेट विच, हाँ जी, विच यू हैव आइडेंटिफाइड फॉर योर सेल्फ। बट आज है क्या, हमारे गोल तो पहले पैदा होने से पहले सेट हो चुके हैं, क्योंकि मेरे मम्मी पापा भी बोले थे, मुंडा हुआ तो इंजीनियर और कुड़ी हुई तो, है ना जी, तो डॉक्टर, यही हो रहा है ना। और यहाँ पे मैं जब देखता हूँ 34-35 में हमारा ऑफिस है, वो फिट जी और जिट जी, पता नहीं क्या कुछ है वहां पे, है ना, पीपल आर कमिंग, वो पापा टेंस, मम्मी टेंस, है ना, लड़की पीछे स्माइल मार रही है ना, तो मैं पापा को पूछता हूँ, पापा व्हाई यू टेंस, कहते जब पैदा नहीं थी तब से सोचा था लड़की हुई तो डॉक्टर बनाएंगे, तो अरे डॉक्टर बनी तो मेरा क्या बनेगा, ना वाई भी टेंस, मेरे का आपको क्या हो गया बहन जी, तो बहन जी आगे से बोले, कहते जी पति सबको बोलता है डॉक्टर, डॉक्टर बनेगी, डॉक्टर बनेगी, डॉक्टर बनेगी, और अगर डॉक्टर ना बनी तो मेरे पति का क्या बनेगा ना, और लड़की पीछे स्माइल मार रही है। मैं क्या हुआ बेटे, कहते अंकल रामपुर से आई हूँ, हिमाचल से, है ना, कोई बठिंडा से भी आती है ना। मैं कहा फिर क्या हुआ बेटा, कहते फर्स्ट टाइम, मैं कहा फिर, कहते अंकल मजा आ गया। मैं क्या मजा आ गया, कहते ऐश करेंगे, है ना, ऐश करेंगे, क्या ऐश करेंगे, वो सुना है लांटे है, वो सुना है लेक है, वो सुना है रोज गार्डन, रॉक गार्डन, ये सब कुछ चक देंगे फटे, है ना, वो बोल रही है ना। और मैंने उसको बड़े प्यार से पूछा, मैं कहा बेटे मम्मी पापा टेंस, है ना, कहते क्यों टेंस,
मैं कहूँ कहते डॉक्टर ही बनेगी, कहती अंकल कान में सुनो, मैं क्या सुनाओ, कहती इतनी ही तकलीफ थी खुद क्यों नहीं बने डॉक्टर, है ना, है ना, दूसरा आंसर है ना, वो खुद नहीं बने डॉक्टर, है ना, मैं वो करवाना चाहता हूँ जो मैं नहीं कर पाया, व्हाई दैट्स रॉन्ग। थ्री इडियट्स देखी और उसके बाद बोल दिया बहुत बढ़िया फिल्म, फिर बोला पढ़ रही थी कि नहीं पढ़ रही थी, है ना, है ना, डॉक्टर बनेगी या नहीं बनेगी, है ना, सभी डॉक्टर बनने लग पड़े ना, तो वो सक्सेस उड़े देंगे, नो, सक्सेस इज नथिंग टू डू विद दैट, है ना, सक्सेस आपके ऊपर डिपेंड करती है, बट आज दुनिया में एक चीज डिपेंड करती है, वो है कि वेदर यू सक्सीडेड। मैंने 40 लिए, इन्होंने 60 लिए, इन्होंने 90 लिए, इन 95 लिए, दैट नेवर मैटर्स, वो आपके लिए अपने लिए सक्सेस, बट आई मैटर क्या करता कि वेदर आई हैव डन एक्सीलेंस, एक्सीलेंस किया मैंने, कुछ अलग भी कर दिया, अगर कर दिया तो छा गए, अगर नहीं किया तो फिर जो मर्जी करते रहो, बट अपनी सक्सेस लेने के लिए भी टारगेट किसको सेट करना है, आपको करना है। देयर आर 5 टारगेट्स इन फ्रंट ऑफ द स्टूडेंट सिटिंग ओवर हियर, 5 टारगेट है, शिवा है नहीं, अब इसको डिस्कस करते हैं। पहला टारगेट क्या है आपके पास, कि आफ्टर पासिंग आउट योर डिग्री और पीजी, यहां से पीजी किया या डिग्री किया, उसके बाद क्या करोगे, यू विल बी ऑप्टिंग फॉर द गवर्नमेंट जॉब, पहला टारगेट क्या है, गवर्नमेंट जॉब, है ना, सभी के पास होता है ना। सेकंड, इफ वी नॉट गेट द गवर्नमेंट जॉब देन वी विल बी ऑप्टिंग फॉर द जॉब इन द प्राइवेट सेक्टर, ठीक है जी, पहला गवर्नमेंट, सेकंड प्राइवेट, थर्ड बड़े कम लोगों में है कि वी नॉट डू गवर्नमेंट जॉब, वी नॉट डू जॉब विद प्राइवेट, बट वील बी डूइंग जॉब विद सेल्फ, जिसके लिए मैडम ने बुलाया है ना, इट इज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, है ना, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। ये तीसरे बड़े कम लोग, चौथे लोग यहां बैठे हैं ना, कौन से, हम तो पढ़ेंगे, ये डॉक्टर करके ना मैं भी डॉक्टर बनूंगी, है ना, ये डॉक्टर करके मैं भी डॉक्टर बनूंगी, ऐसे मींस वील बी स्टडिंग फर्दर, ये कौन सा है, चौथा। और पांचवा, हाँ जी पांचवा, जितने लोग यहां बैठे हो हमें पता है, पंजाबियों का, हरियाणवी का, सबका पता है कि आप चाकरी लाइफ है ना, कनेडा है ना, जाएंगे ना, यूएसए जाएंगे, कनेडा जाएंगे, इंग्लैंड जाएंगे, ये हो रखा है ना, जैसे मर्जी चल जाए, कहते कैसे जाएंगे, वो बड़े डफर मिलते हैं यहाँ पे रोज, जिनको आइलेट्स नहीं होती, मैं आइलेट्स करूंगी, मैं जाऊंगी, फिर उसको बुला लूंगी ना, ऐसा भी चलता है ना, बट ये है पांच ही है ना, छेवा कोई नहीं है ना, छेवा नहीं है कोई नहीं, है ना, छेवा अगर आप लेके आए ना, उसको छोड़ देना बेटे आज, छेवा ये मैं अकेली आई थी, किसी के साथ जाऊंगी, है ना, बिल्कुल नहीं बेटा, बिल्कुल ना करना ऐसा, क्योंकि वो आपको मिलने वाला है बहुत बढ़िया, और अगर बढ़िया कब मिलेगा, व्हेन यू विल बी हैविंग करियर, अभी तो शक्ल देख के लगता है शाहरुख खान है, और बर्तन मांजता है वहां पे वो होता है ना, और वो लगता है शाहरुख खान है ना, तो वो आके बोलता है पंजाब यूनिवर्सिटी से आया, आपने पूछा अच्छा पंजाब यूनिवर्सिटी से आया, वो कहती है मेरा बॉयफ्रेंड, वो कहती है मेरा बॉयफ्रेंड, मेरा बॉयफ्रेंड ये होना चाहिए, बाद में पता चला वो तो मैस में बर्तन मांजता था पंजाब यूनिवर्सिटी के ना, तो ये नहीं चाहिए बेटे, कैरियर ओरिएंटेड है ना, आपके लिए बहुत बढ़िया लिखा हुआ है परमात्मा ने, वो मिलेगा, कोई रोक नहीं पाएगा, बट यहाँ पे वो छेवा नहीं है, पांच ही है, पांच कौन है, कभी मैडम नहीं बोलेंगे आपको ना, क्योंकि इनको डर लगेगा हम बोलेंगे तो नाराज हो जाए, मेरे से क्या नाराज हो गए, मेरी तो बच्ची हूँ आप सारी की सारी ना, मेरे से नाराज हो ही सकते, बिकॉज आई एम टॉकिंग टू माई डॉटर्स है ना, तो मेरे से नाराज नहीं हो सकते, तो पांच टारगेट हैं बेटे, बट एक बात ये रखना, टारगेट गोल कोई भी हो, गोल एंड टारगेट तब अचीव किया जाता है जब उसकी कंडीशंस टर्म्स को पूरी करते हो। आई वॉन्ट टू गेट एडमिशन इन MCM, मिलेगी मुझे, नहीं मिलेगी, बिकॉज इट इज अ गर्ल्स कॉलेज, तो उसके बाद मुझे मिलेगी, आई एम नॉट, एज मेरी है नहीं जो आपके यहाँ एज चाहिए, आई एम नॉट डन दैट क्वालिफिकेशन जो क्वालिफिकेशन चाहिए, एमए इकोनॉमिक्स करनी है तो आपको बीए इकोनॉमिक्स साथ की होनी चाहिए, मैं तो बीएससी की है, नहीं मिलेगी, कंडीशंस हैं, टर्म्स हैं, बस में जाना है रिजर्वेशन, गाड़ी में जाना है तो, कार में जाना है न, सॉरी बस में जाना है, गाड़ी में जाना है, ट्रेन में जाना है, या बाई एयर जाना है, रिजर्वेशंस, बाहर जाना है, पासपोर्ट चाहिए, वीजा चाहिए, सब कुछ कंडीशंस है ना, वो कंडीशंस अगर फुलफिल नहीं करोगे तो आप एंट्री नहीं मिलेगी आपको, तो आज डिसाइड कर लो, जाओ घर में बैठो, ब्रेनस्टॉर्मिंग करो और डिसाइड करो कौन सा गोल है, एंड आई एम 100% कॉन्फिडेंट व्हेन यू डिसाइड गोल एट योर ओन, दुनिया की कोई ताकत आपको गोल अचीव करना रोक नहीं पाएगा। आज जितने लोग बैठे हो यहां पर बता दो, कभी कभी आपने गोल सेट किया ना अपना, पापा चक देंगे फटे, क्यों फटे चुक देंगे, कभी बर्थडे पे अगर मुझे नई ड्रेस ना लेके दी है ना, वो लिया आपने जब आपने डिसाइड कर लिया, और जब नहीं डिसाइड किया तो फिर नहीं मिला, मैडम आज तुम क्लास बंक मारेंगे, बोल दिया मैडम को, क्यों आज हमने कहीं जाना है, मैडम ने कर दिया, बट किस दिन, व्हेन यू टारगेटेड समथिंग, ऐसा तो नहीं हुआ कभी ना, तो जिस दिन आपने टारगेट किया तो आपने अचीव किया, बट टारगेट जब करते हो तो कंडीशंस के बारे में आपको पता है, तो आज समझ लो कंडीशंस क्या है, फर्स्ट गवर्नमेंट जॉब, टारगेट क्या है, गवर्नमेंट जॉब, 138 करोड़ पीपल, अभी कह रहे हम थोड़े दिन के बाद, अप्रैल के बाद वी विल बी ऑन टॉप,
हम टॉप पे पहुंच जाएंगे, चाइना को पीछे कर देंगे ना, अभी तो चाइना आगे है, खत्म कर देंगे। बट इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, पर बड़ी बात भी है ना, 138 करोड़ पीपल। एंड इफ आई आस्क ए सिंपल क्वेश्चन टू यू कि आउट ऑफ 138 करोड़ पीपल हाउ मेनी पीपल दे आर डूइंग गवर्नमेंट जॉब, कितने परसेंट होंगे लोग, अंदाजा कोई है जी? 40% है जी, उत्तरी 41, देखो कितना डिफरेंस आ गया ना, है ना पुत्र, वेरी गुड, है ना। एनीबडी एल्स, है ना, एनीबडी एल्स? हाँ जी, बस कोई गल नहीं जी, हम तो पानी पा दे। हाँ जी बेटे, कितना जी बोलिए? वो कहते हैं 40%, ये कहते हैं 1%। हाँ जी, कोई अंदाजा? सरप्राइज हो जाओगे आप, क्योंकि 138 करोड़ पीपल में से आज की डेट में जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं उनका नंबर है 1 करोड़ 94 लाख, इट इज लेस देन 2%, 1% से थोड़ा सा ऊपर, 2% से लेस, यही गवर्नमेंट जॉब करते हैं। और गवर्नमेंट जॉब इज ऑफ टू टाइप्स, वन रेगुलर गवर्नमेंट जॉब, और सेकंड जॉब ऑन कॉन्ट्रैक्ट। और जो कॉन्ट्रैक्ट पे उसका डर पड़ा रहता है कि मेरा कॉन्ट्रैक्ट आगे होगा या नहीं होगा, प्राइवेट कॉलेज में भी हो गया है ना, कॉन्ट्रैक्ट पे भी बड़े टीचर रखे जाते हैं, सब जगह रखे जाते हैं, स्कूलों में रखे जाते हैं, सब जगह रखते हैं। जॉब और कॉन्ट्रैक्ट, जॉब और रेगुलर, जो रेगुलर करता है दूसरे को बोलता है हम तो रेगुलर हो ही चुके हैं, तू कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर, है ना, ये चल रहा है। जॉब लेनी बड़ी मुश्किल है, क्यों मुश्किल है? क्योंकि ना मेरे पास एम है, ना मेरे पास पी है। एम मीन्स एमपी, ये किरण खेर नहीं, ये तो कुछ नहीं करती बेचारी, है ना। एमपी स्टैंड फॉर ना मनी है मेरे पास, ना पावर है, है ना। पावर मेरा बापू कोई अच्छी पोस्ट पे तो जॉब मिल जाएगी, मनी है नहीं, मनी तो हमारा सर्वाइवल ही है ना सबका। आप जितने यहाँ बैठे हो सारे के सारे यही कहते हैं ना, मनी इज टू सर्वाइव। तो आज क्या करना पड़ेगा, आज गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हो तो एक ही चीज चाहिए, यू शुड बी एक्स्ट्राऑर्डिनरी इंटेलिजेंट। वन फंडा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी इंटेलिजेंट, वन इज एट 19, द सेकंड इज एट 21, ये नहीं चलेगा। Somebody is at 19, I am at 95, 97, चलेगा। Intelligent people, super intelligent, extraordinary intelligent। मैं example देने वाला नहीं हूँ, पर एक आधा example देता हूँ। My colleague, जो posted है वहाँ पे अमृतसर में, उसका लड़का, जल्दी जल्दी बताता हूँ आपको कि उसने पेपर दिया, तो वही प्लस टू के बाद सबको होता है इंजीनियरिंग करेगा, उसने भी करनी थी इंजीनियरिंग, एंड IIT का एग्जाम देने के लिए गया, एंट्रेंस में गया, बाहर पेरेंट्स बैठे हैं, मेरे पेरेंट मिस्टर सरबजीत सिंह और उसकी वाइफ जसपाल कौर दोनों बैठे हैं कि बेटा पेपर देने गया। आधे घंटे में पेपर बाहर, बच्चा कह रहे क्या हुआ, कह रहे पापा पेपर दिया ही नहीं। कह रहे क्यों नहीं दिया, कहते इतना इजी था, दिल ही नहीं किया करने को, इजी पेपर और मैंने इसको अटेम्प्ट ही नहीं किया। ही सेड इजी पेपर, कहते पागल हो गया, इजी था तो स्कोर करता, कह रहे दिल ही नहीं किया जब इतना इजी। अंदर रखे गए उसको द्वारा, किसको बैठने दो, उन्होंने बोला इसने सबमिट कर दिया, अब तो आंसर शीट अब नहीं। उन्हें उसके बाद घूमने लग पड़ा, अमृतसर रहता था तो माँ बाप दुखी थे कि इसने तो IIT का चांस मिस कर दिया। तो उसको बोला तू करना क्या चाहता, पागल हो गया? कहता नहीं जी, मैं बिट्स प्लानिंग में जाना चाहता हूँ। बिट्स प्लानिंग का नाम सुना है? कहते क्वाई, कहते टॉपर्स ऑफ ऑल स्कूल्स ऑफ एजुकेशन बोर्ड्स, उनको फ्री बोर्डिंग, फ्री लॉजिंग, फ्री एजुकेशन मिलती है, आई बी कम्पीटिंग विद देम, मजा आएगा। बिट्स प्लानिंग में उसने बोला मैं एडमिशन लूंगा, कहते तू वहाँ भी कुछ नहीं करेगा। बट ही अपीयर्ड फॉर द टेस्ट, ही वॉज अ टॉपर, ही गॉट द एडमिशन। और जब एडमिशन लेके चला गया तो फादर मैंने छोड़ने गए, जो पंजाब के बच्चे हो, है ना, चंडीगढ़ इतना बड़ा बड़ा कॉलेज, वहाँ पे छोटे से कॉलेज नजर आते हैं बिट्स प्लानिंग में, तो उनका उन्होंने बोला इसका दिल तो लगेगा नहीं, लगा ही नहीं। फर्स्ट सेमेस्टर में उसका नंबर करते करते आगे 65%, 6.5 वो जो बोलते हैं CGPA, है ना, उसके बाद 6.5। पापा मुझे कहते हैं 96-98 तू लेता था, ये क्या कर दिया तूने, होता ही है सभी को। तो गुस्सा किया, कहता जी अगली बार इंप्रूव कर दूंगा, एंड अगली बार ये इंप्रूव किया कि वो 6.5 से 6.2 पे आ गया। एंड पेरेंट्स डिसाइडेड कि अब ये वापस नहीं जाएगा, उन्होंने डिसाइड कर लिया ही नॉट गो बैक। बड़ा रोया बेचारा, पर वो फिर माँ के साथ अटैचमेंट ज्यादा होती, माँ ने उसको, माँ को कन्विंस कर दिया कि मामा एक बार अपॉर्चुनिटी दे दो, अब आपको शिकायत का मौका दूंगा। उसके बाद 3 साल ही डिड हिज इंजीनियरिंग, 3 साल नो हॉलीडे, नो होली, नो दिवाली, नो शादी, नथिंग डूइंग। एंड इन 2016, जब उसकी उम्र सिर्फ 21-22 साल की भी नहीं थी, ये अपीयर्ड फॉर द एग्जामिनेशन, कौन से, एक UPSC एग्जाम और एक वो अपने बिट्स प्लानिंग का। एंड जब बिट्स प्लानिंग का रिजल्ट निकला तो ओवरऑल स्कोर वॉज 9.8, एंड जब ये UPSC का रिजल्ट निकला तो अनमोल शेर सिंह बेदी ही वॉज अ टॉपर इन द कंट्री, है ना, टॉपर इन द कंट्री, कमाल कर गया 21-22 साल में। एंड व्हेन ही वाज स्टडिंग इन वहाँ पे शास्त्री यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पे, जहाँ पे IAS की तैयारी होती है, तो मिस्टर मोदी वेंट देयर, कहते ये बच्चा तो मुझे चाहिए नहीं, ट्रेनिंग नहीं, मुझे अभी उठा के दे दो, आई वांट दिस चैप इनटू माय डिपार्टमेंट। और उसके बाद उसे ट्रेनिंग पूरी किया, मोदी साहब उसको ले गए, आज वो बैठा है UNO में सेक्रेटरी जनरल
और एज क्या अभी 27-28 साल है ना, 2016 में अगर 20-21 साल होगी तो अब कितनी हो चुकी है, 7 साल और लगा लो तो आज वो बच्चा छा गया, पर किस चीज के बेसिस पे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंस, यू कैन डू इट, कर सकते हो, कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो, बट इफ यू हैव डिसाइडेड, पर अगर ऊपर से धक्का है फिर नहीं कर पाओगे ना, कर पाओगे नहीं कर पाओगे, तो कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंट, ये चाहिए गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट की जॉब्स हैं बड़ी कम, स्क्वीज हो रही है डे बाय डे, तो वो मिलेगी किसको, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंट। सेकंड, इफ यू नॉट बी गेटिंग गवर्नमेंट जॉब, मेजोरिटी ऑफ पीपल दे थिंक विल बी ऑप्टिंग फॉर द जॉब विद द प्राइवेट सेक्टर, एंड एज फार एज एवरीबॉडी इज कंसर्न, प्राइवेट सेक्टर मीन्स टाटा, बाटा, बिरला, मोदी, मफता, सिंघानी, वी आर मिस्टेकन, उनका नंबर तो बिल्कुल छोटा सा है, ओनली 1 करोड़ पीपल दे आर वर्किंग विद देम, बट रियलिटी में जो प्राइवेट सेक्टर है जो इंडिया में है, दो टाइप का होता है, वन इज ऑर्गेनाइज्ड एंड सेकंड इज अनऑर्गेनाइज्ड, और पूरा हिंदुस्तान भरा पड़ा है यहाँ पे अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर, 12 करोड़ पीपल दे हैव टू लीव द जॉब आफ्टर कोरोना, 12 करोड़ पीपल बिकॉज दे वर वर्किंग वेयर अनऑर्गेनाइज सेक्टर, तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है इट इज लाइक एनीथिंग, मेरा घर, मेरा यूनिवर्सिटी, मेरा मेस, आपका हॉस्टल, एवरीवेयर इट इज अ प्राइवेट सेक्टर है ना, ये जहाँ पे खाते हो जाके, हलवाई के पास बैठते हो, ये दुकानों में बैठते हो, जितने लोग काम कर रहे हैं, ये क्या है, प्राइवेट सेक्टर, जॉब इज नॉट सिक्योर, पर कहते हैं आज प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब चाहते हो जॉब मिल जाएगी, बट एक चीज की जरूरत है वहां पे, ओनली वन थिंग इज रिक्वायर्ड, व्हाट इज दैट, प्राइवेट सेक्टर पीपल दे आर लुकिंग फॉर ओनली वन थिंग, एंड व्हाट इज दैट, स्किल, दे आर लुकिंग फॉर स्किल, स्किल, अगर स्किल है यू आर इन, अगर स्किल नहीं है तो यू आर आउट, और आज ये गैप चल रहा है एजुकेशन और इंडस्ट्री में, बड़ा गैप चल रहा है, उनको पता नहीं किस टाइप की स्किल चाहिए, स्किल, और आज दो स्किल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, वन इज द कम्युनिकेशन स्किल, और है आपके पास 10वीं वाला, 11वीं वाला, 12वीं वाला बच्चा 1-1 लाख, 1.5-2 लाख रुपए कमा रहा है, ये जो लड़ाती है ना आपको वर्षा, पता नहीं कौन कौन बोलती है, तूने क्या बोला, तूने क्या बोला, और टीवी पे न्यूज चलती है, 10वीं 12वीं बीए इससे ऊपर नहीं पढ़ी लिखी, बट क्या है, कम्युनिकेशंस स्किल, वर्ल्ड हैज कम्युनिकेशन स्किल्स, एंड सेकंड इज आईटी स्किल्स, ये दो स्किल्स डिजायर्ड है अलॉन्ग विद योर स्किल्स, बीकॉम किया है तो टेली नहीं आती, तो फिर नोबेल, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है तो पता ही नहीं सीएनसी मशीन होती क्या है, तो फिर बात बनने वाली नहीं, आज इंग्लिश में एमए कर लिया पर लिखना आता ही नहीं, बोलना आता ही नहीं, तो फिर बात बनी नहीं, बात बनी तो आज इकोनॉमिक्स कर लिया और कल जाके किसी बैलेंस शीट पूछ लिया और इकोनॉमी के बारे में पूछ लिया और हमें पता ही नहीं, तो फिर बात बनने वाली नहीं है, स्किल्स, स्किल्स आर रिक्वायर्ड, प्राइवेट सेक्टर यू गेट द जॉब इमीडिएटली, आज अभी बोलो अभी जॉब मिलेगी, बट किस बेस पे, इफ यू हैव द स्किल्स, तो प्राइवेट सेक्टर यू आर लुकिंग फॉर स्किल्स। अब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में क्या चाहिए अभी बताता हूं, उस पर आऊंगा है ना, पर उससे पहले आगे चले, पढ़ना चाहते हो पढ़ो, बट पढ़ने से पहले दो क्वेश्चंस के आंसर, टू क्वेश्चन आंसर्स टू टू क्वेश्चंस, वन, व्हाई आई एम स्टडिंग, आस्क योरसेल्फ इन फ्रंट ऑफ द मिरर, व्हाई आर यू स्टडिंग एंड व्हाट विल बी द आउटकम, इफ यू डोंट हैव द आंसर फॉर टू क्वेश्चंस फिर भूल जाओ। मेरे को यहीं पे एमसीए में एक लड़की मिली थी, मैं कहा एमकॉम करिए बेटे, कहते हैं जी मैं क्यों करिए बेटे, कर रही हूं, मैं क्यों करी, कर रही हूं, मैं कहा बता दे बेटे क्यों कर रही है, कहते हैं अंकल आरती पता है आपको, मैं कहा नहीं, मैं क्या हुआ आरती को, वो पागल होगी, मैं क्यों, कहते वो एमकॉम में आ गई, मैं फिर कहते मैं भी आ गई, है ना, आज हालात हमारे ये हैं कि वी ऑफ फॉर द है ना प्रोफेशन इस बेस पे लेते हैं, दैट्स रॉन्ग, टोटली रॉन्ग बेटे, वो नहीं करना, पढ़ना है और पढ़ने के बाद क्या लेना है, इफ आई एम नॉट क्लियर फिर बात नहीं बनने वाली, इफ यू आर क्लियर फिर जो मर्जी करो, एंड आई एम टेलिंग यू आई नो सो मेनी पीपल दे आर डूइंग वंडर्स, कैन यू बिलीव इट, यहाँ पे लोग पढ़ रहे हैं इंजीनियरिंग कर रहे हैं और इंजीनियरिंग करने के बाद जा रहे हैं कहाँ जा रहे हैं, है ना जी, अगला जो अगला आ रहा है उसमें कहाँ जाना है, कनाडा जाना है, और करना क्या इंजीनियर ने, है ना, 70% ऑफ डॉक्टर्स दे आर सेलिंग पिज्जा इन जर्मनी, ये पूरा ऑथेंटिक डाटा है, अगर पिज्जा ही सेल करना था तो 12वीं के बाद कुछ ऐसा कोर्स करता जिसके बाद पिज्जा सेल करता, आज हमारे लड़के वहां चला रहे हैं ट्रक्स, बट आज देयर पीपल हु आर अवेयर, मैं कहा तू क्या कर रहा है, कहता वेटनरी डॉक्टर बन रहा हूं, मैं क्यों, कहता कुत्तों की तो वैल्यू है, बिल्लियों की तो वैल्यू है, और कैन यू बिलीव इट, एयरपोर्ट पे अगर चले जाओ फॉरेन कंट्री किसी भी एयरपोर्ट पे चले जाओ तो वो जो वो एयरपोर्ट का हेड है ना उसका रूम इतना बड़ा नहीं होता जितना डॉक्टर का बड़ा होता है, बिकॉज कुत्तों के साथ लोग आते हैं, बिल्लियों के साथ आते हैं, और बिल्ली को और कुत्ते को वो ओके नहीं करेगा डॉक्टर तो उसकी इंटरव्यू नहीं होगी, है ना, वहां पे तो आज है ना बच्चों की वैल्यू तो कम होगी, कुत्तों की वैल्यू तो है ही है ना, तो उसने बोला मैं वेटनरी डॉक्टर बन रहा हूं, है ना, गर्ल्स दे आर स्टडिंग मेनी कोर्सेज, मेनी जा रही है बन के बाद,
गर्ल्स यहाँ पे स्टडी कर रही हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस बिकॉज बहुत डिमांड है वहाँ पे, है ना। आज जर्मन में लोगों को 100% स्कॉलरशिप देने को तैयार है, बट किसको, जिसको जर्मन आती है ना, है ना, इट इज। तो वी शुड बी अवेयर अबाउट दैट। तो ये है, पढ़ना है फर्दर, और अगला बार जाना है ना, जाने जाओ, कोई रोकता नहीं। वर्ल्ड इज बिकमिंग ग्लोबल विलेज, जाओ। पर जाने के बाद जाना कैसे है, क्या पैसे देके जाना है, नहीं जाना है, किसी के लिए शादी करके जाना है, नहीं जाना है, ट्राई टू अंडरस्टैंड कैसे जाना है, पीआर लेके जाना है, वर्क परमिट लेके जाना है, या स्टडी वीजा लेके जाना है, कुछ भी लेके जाना है, पहले क्लैरिटी तो ले लो, नहीं तो फिर पंजाब जैसे हाल होंगे। आई नो सो मेनी पीपल, यू विल बी सरप्राइज टू नो कितने लोगों के ऊपर वीजा लगा होता है और फ्रॉड वीजे होते हैं, है जी, लगे होते हैं, और कितने लोग जा रहे हैं मेक्सिको के थ्रू, है ना, वो देखी है फिल्म आपने, एंड इट्स अ रियलिटी, आई हैव सीन दैट विद माय ओन आईज, कितने लोग मरते देखे हैं, मैंने देखे है अपनी आंखों से, बिकॉज आई वेंट टू दैट बॉर्डर जहां पे मेक्सिको क्रॉस करते थे यूएसए में, तो देखा कितने लोग मरते हैं वहां पे, है ना, 84 कंट्रीज को क्रॉस करते हैं, जंगलों को, पानी को, पता नहीं क्या करते हैं, नहीं जाना ऐसा बेटे, फिर क्या करना है जाके, अगर जाना है बात तो पढ़ो व्हाट इज रिक्वायर्ड। और एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, वहां भी स्किल्ड पीपल आर रिक्वायर्ड। लोग फिशिंग कर रहे थे ना, तो उन्होंने बड़े बड़े यहाँ पे कुछ डाल रखे थे, तो मैं आई वेंट एंड मैं उसको पढ़ना शुरू किया, कहते व्हाट आर यू लुकिंग फॉर, मैं कहा ये क्या है, ये कहते इट इज अ सर्टिफिकेट, मैं किस चीज का, कि फिशिंग कर सकते हैं, वी हैव बीन ट्रेन्ड, फिशिंग का सर्टिफिकेट, एवरीथिंग सर्टिफिकेशन, एंड अगर सर्टिफिकेशन कुछ कर सकते हो यहाँ से कर लो, तैयारी करके जाओ, पर अगर तैयारी करके नहीं जाओगे तो फिर बात बनेगी नहीं। ये पांचवा, तैयारी करके जाना है, और बाहर भी जो डिमांड है वो डिमांड किसकी है, स्किल्ड पीपल की, है ना, नौकर नहीं मिलता बेटे वहां पे, है ना, नर्स नहीं मिलती वहां पे, नैनी नहीं मिलती वहां पे, कोई नहीं मिलता, टेक्नीशियन नहीं मिलता, है ना, और आज आके प्लम्बर पैसे कमाते हैं, बड़े पैसे कमाते हैं, डट के पैसे कमाते हैं, कर लो कमाल है। तो ये चार फील्ड तो ही होगी, बट पांचवी के लिए मैडम ने बुलाया, विच इज क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है इट फर्दर लीड्स टू एंटरप्रेन्योरशिप। थोड़ा सा डिफरेंस पता क्या होता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप में, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप में ये डिफरेंस होता है कि 20 साल के बाद हम अपने गए वहां पे जहां से हम रहते थे, अब 20 साल के बाद बोलते हैं आज भी चलते हैं, कहां पर चलते हैं, कुल्फी खाएंगे, किससे, जिससे कुल्फी में 20 साल पहले खाती थी वो कुल्फी बेच रहा है आज भी, वो क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। बट 20 साल पहले जिसने कुल्फी बेची आज वो होटल रेस्टोरेंट्स का मालिक है, वो कौन है, एंटरप्रेन्योर। हमने एंटरप्रेन्योर बनना है लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, और एंटरप्रेन्योर नीड्स टू, ये जनरेशन तक जाती है आगे, फिर एक जनरेशन रुकती नहीं। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट फर्दर लीड्स टू एंटरप्रेन्योरशिप, पर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एंटरप्रेन्योरशिप की जब बात चलती है तो पहले हमें यह तो पता चले कि है भी जरूरी, तो जरूरी क्या है। आज मोदी साहब से पूछो, आज मान साहब से पूछो, खट्टर साहब से पूछो, या वो जयराम ठाकुर जी चले गए तो अब सुखू से पूछो, सुखू जी साहब चीफ मिनिस्टर है ना, जिनसे मर्जी पूछो, वो पांच चीजों की बात करते हैं। पहली बात करते हैं मेक इन इंडिया, पहले पांच बोली मैंने, पांच टारगेट्स, उसके बाद बोलो कि टारगेट्स को फिक्स तो करें किसी चीज के साथ, जोड़ो से किसी चीज के साथ। तो पांच ही गवर्नमेंट के आज जो है, गवर्नमेंट के फ्लैगशिप प्रोग्राम जो पांच हैं, वन इज मेक इन इंडिया, सुना है इसका नाम, मेक इन इंडिया, सेकंड इज स्टार्टअप इंडिया, सेकंड इज स्टार्टअप इंडिया, थर्ड स्टैंड अप इंडिया, फोर्थ डिजिटल इंडिया, एंड फिफ्थ स्किल इंडिया। पांच ही हैं, छवा कुछ नहीं उनका प्रोग्राम, वो पांच ही हैं, और पांच में एक चीज कॉमन है, उन पांचों में एक चीज कॉमन क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप। देखो कितनी बड़ी बात है, पांच चीजें जिनमें एक चीज कॉमन है और वो है एंटरप्रेन्योरशिप। पांचवा कौन सा है, पांच पहला कौन सा है, मेक इन इंडिया। ये पता है आपको क्या होता है मेक इन इंडिया, अभी रोज मैसेज आते हैं कई वक्त, है ना, वो चाइना जब एंटर करता है हमारे अरुणाचल प्रदेश में कहीं पे करता है बॉर्डर पे, हमारे लोगों को नुकसान करता है, तो हम उस दिन कहते हैं मैसेज देते हैं इस पे, क्या मैसेज देते हैं, डोंट परचेज प्रोडक्ट प्रोड्यूस बाय चाइना, चाइना डोर पे वो लगा दो, ये कर दो, वो कर दो, हो रहा है ना, करते हैं ना जी। अब वो आपका मैसेज मानने को तैयार हूं मैं, मान लेता हूं, बट उसके बाद वो आदमी पूछता है आपसे, इफ विल नॉट परचेज प्रोक्योर आइटम फ्रॉम चाइना, डू वी हैव ऑल्टरनेटिव ओवर हियर, हमारे पास है, वी डोंट हैव। आज जितने लोग आप बैठे हो अपने घर में चले जाओ, बेडरूम से लेके वॉशरूम से लेके स्टडी रूम से लेके ड्राइंग रूम, कहीं भी चले जाओ, यू विल फाइंड एवरी सेकेंड थर्ड प्रोडक्ट इज ए चाइनीज प्रोडक्ट, चाइनीज प्रोडक्ट आ चुके हमारे घरों में, है ना। हम जितना मर्जी दाम लगा लें कि ये नहीं लेंगे, लेंगे तब नहीं लेंगे अगर हमारे पास ऑप्शन है। दिवाली उनका फंक्शन नहीं, होली उनका फंक्शन नहीं, शादियों पर लाइटिंग वो नहीं लगाते, है ना, पतंग वो नहीं चलाते, करते हैं पर होली के रंग वो बनाते हैं, पटाखे वो बनाते हैं, लाइटनिंग्स वो बनाते हैं, डोर वो बनाते हैं। और आज कैन यू बिलीव इट, इलेक्ट्रिकल कार आ रही है और इलेक्ट्रिकल हम भी बना रहे हैं इंडिया में, बट 20% ऑफ द टोटल इलेक्ट्रिक कार,
और 20% क्या बॉडी बना रहे हैं एंड 80% इज कमिंग फ्रॉम चाइना एंड ताइवान, वहां से आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि आज एक चीज इंपॉर्टेंट है, हर कंट्री जानती है कि इफ वी वॉन्ट टू बी डेवलप्ड नेशन तो हम दो सेक्टर होते हैं, वन इज सर्विस सेक्टर एंड सेकंड इज मैन्युफैक्चरिंग। तो आप इकोनॉमिक्स में जानते हो इसको ना, और कहती कंट्री करी मेक इन इंडिया का मतलब है मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया, मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया। इफ वी विल बी डूइंग मोर एंड मोर मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया विल बी एबल टू ग्रूम, हम आगे जाएंगे। बट अगर नहीं करेंगे तो फिर विल बी डिपेंडेंट ऑन द अदर्स। और आज वो डॉलर की वैल्यू क्यों पड़ी कम, क्योंकि हमारा जो बाहर से फॉरेन हम पैसा भेज रहे हैं वो ज्यादा है, क्योंकि वी आर इंपोर्टिंग सो मेनी थिंग्स, एक्सपोर्ट हमारे कम है। तो अगर एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहते हैं तो हमें पहला काम करना पड़ेगा मेक इन इंडिया, मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया। ओके ठीक है, नाउ उसके बाद सेकंड आ गया। हाँ जी, सेकंड क्या है, स्टार्टअप इंडिया। ठीक है, ये पार्ट है, ये जो आज आप क्लास ले रहे हो स्टार्टअप का पार्ट है ना। स्टार्टअप का मतलब क्या होता है, स्टार्टिंग समथिंग, स्टार्टिंग समथिंग बिल्कुल नहीं है ना, स्टार्टिंग समथिंग इज बिल्कुल नहीं है। स्टार्टअप का मतलब है यंगस्टर्स कमिंग आउट विद ए इनोवेटिव आइडिया, जिसके लिए इनोवेशन का बोला इन्होंने ना, यूनिक आइडिया, इनोवेटिव आइडिया, गेट इट रजिस्टर्ड फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट्स, उसको रजिस्टर्ड कराओ इनोवेटिव आइडियाज। ठीक है, एंड देन व्हाट यू डू, गो टू एनी इंक्यूबेशन सेंटर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इंक्यूबेशन सेंटर है। इंक्यूबेशन किसको बोलते हैं, जैसे बच्चा पहले पैदा हो जाए तो उसको है ना इंक्यूबेशन में डालते हैं, तो ऐसे ही इंडस्ट्री में इंक्यूबेशन सेंटर है। तो कहते हैं इंक्यूबेशन सेंटर में जाओ, यू गेट ऑल फैसिलिटीज, हर फैसिलिटीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, मशीन से लेके एवरीथिंग यू गेट, और वहां पे अपने प्रोडक्ट को रिसर्च करो एंड कम आउट विद ए कमर्शियल प्रोजेक्ट, उसको बोलते हैं स्टार्टअप। स्टार्टअप मीन्स कमिंग अप विद इनोवेटिव आइडिया, यूनिक आइडिया, और आज बहुत डिमांड है इसकी। और जितने लोग आप यहां बैठे हो, मैं अभी मैडम से बात कर रहा था, यू हैव लॉट ऑफ नॉलेज, तो उस नॉलेज को यूज करना भी तो इंपॉर्टेंट है ना, अदरवाइज क्या होगा, इतनी इंफॉर्मेशन हमारे पास कभी भी नहीं थी। मैं सच बता रहा हूं, हमारे पास नहीं थी कभी भी, मैडम के पास भी कम होगी उस एज ग्रुप पे ना, बट आज छोटे से छोटा बच्चा मैक्सिमम इंफॉर्मेशन लेके रखता है, बट वो इंपॉर्टेंट नहीं है अगर हम उस इंफॉर्मेशन को यूज नहीं करते, आज नहीं कर रहे हम यूज। तो आज क्या है, स्टार्टअप का मतलब है कमिंग आउट विद इनोवेटिव आइडिया। आज जो चल रहा है नया क्या कर सकते हैं, हो रहा है नया कुछ भी नया कर दो है ना, इनोवेटिव आइडिया एंड देन गेटिंग इट रजिस्टर्ड विद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज और विद द स्टेट गवर्नमेंट। वो आपको जब मिल गया ठप्पा कि इट इज अ स्टार्टअप, इट इज इनोवेटिव आइडिया, देन यू विल गेट द अपॉर्चुनिटी टू सिट इन एनी बहुत ज्यादा यहाँ पे IITs में, NITs में, सब जगह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, गवर्नमेंट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स ने वो खोल रखे, इनको बोलते हैं इंक्यूबेशन सेंटर्स। वहां जाओ, रिसर्च करो, हर फैसिलिटी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी और आपको भी शायद स्कॉलरशिप भी वहां मिलेगा। ठीक है जी, ये हो गया। उसके बाद क्या आ गया, स्टैंड अप इंडिया। ठीक है, स्टैंड अप इंडिया आप में से कोई बता दे, फिर हम उनको आज कॉफी पिलाते हैं। स्टैंड अप इंडिया, हाँ जी, स्टैंड अप इंडिया, विल बी सरप्राइज्ड, व्हाई, बिकॉज स्टैंड अप इंडिया हमें नहीं पता होगा, किसी को नहीं पता होगा, छोड़ो किसी को नहीं पता होगा, बेटा आपकी बात नहीं करा, नहीं पता, क्यों, क्योंकि हमने उसको तवज्जो नहीं दी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लॉन्च दिस प्रोग्राम इन 2016 और इसका मतलब क्या था, टू क्रिएट एंटरप्रेन्योरशिप अमंगस्ट SC ST एंड वुमेन, आपके लिए बनी है, 10 लाख से लेकर 1 करोड़ तक का लोन विदाउट सिक्योरिटी, विदाउट गारंटी, विदाउट कोलेटरल, दे दो लड़कियों को, दे दो SC को, दे दो ST को। बट आज वो स्टैंड अप इंडिया हम उसका बेनिफिट नहीं ले पाए, बिकॉज वी आर नॉट अवेयर, हमें पता ही नहीं स्टैंड अप इंडिया। ठीक है, फर्स्ट इज मेक इन इंडिया, सेकंड स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया, थर्ड डिजिटल इंडिया। आपको पता ही है जैसे जैसे इकॉनमी ग्रो रही है एवरीथिंग इज बिकमिंग डिजिटल, बन रही है ना, डिजिटल फीस दे रहे हो, डिजिटल है ना, सब कुछ हो रहा है, तो डिजिटल इज ऑल पार्ट ऑफ द एंटरप्रेन्योरशिप। एंड देन लास्ट नॉट द लीस्ट, स्किल इंडिया। ऑल ओवर टाइम पे ये कॉलेजेस की पढ़ाई भी जो है, इट विल बी टोटली चेंज, इट विल बी स्किल बेस्ड। बेटे MA इंग्लिश किया, लिखना नहीं आया, पढ़ना नहीं आया, तो फिर फायदा क्या हुआ। आने वाले टाइम पे 9वीं क्लास से 10% वोकेशनल, 90% एकेडमिक्स, अगली क्लास में 20% 10वीं, और करते करते जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे तो 90% विल बी द वोकेशनल, ओनली 10% विल बी द एकेडमिक्स होने वाला है। बाहर जाता है बच्चा, कहता है जी मैं तो आगे इंग्लिश करके, कहते क्या किया, शेक्सपियर पढ़ा, फिर क्या हो गया है ना,
आपने भी कीन्स लॉ है ना पढ़ लिया, आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ लिया, मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ लिया, पढ़ तो लिया पर उसको यूज तो नहीं किया ना बिल्कुल नहीं। तो आज इंपॉर्टेंट है, आने वाले टाइम पे वोकेशनल इज गोइंग टू बिकम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज स्किल के बाद बात नहीं बनेगी, बाद भी जाके स्किल है। इवन आपने डॉक्टर बनना है उससे पहले आपको पता नहीं कितनी पढ़ाई करनी पड़ती है अलग अलग ढंग की, उसमें यह नहीं कि आपने सिर्फ प्री मेडिकल करना और आगे, वहाँ नहीं है, वहाँ तो हर चीज के सोशल सर्विसेज भी करनी पड़ती है ना, कि सोसाइटी के लिए आपने कुछ किया या नहीं किया। तो सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन। स्किल इंडिया 3900 स्किल्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज ऑलरेडी आइडेंटिफाइड, जिनको नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन आपको ट्रेनिंग दे रही है, सर्टिफिकेशन दे रही है, आफ्टर दैट सर्टिफिकेशन यू कैन गो एंड गेट द जॉब, क्योंकि जॉब तो मिलेगी। स्किल इंडिया और एंटरप्रेन्योरशिप दोनों जुड़े क्यों हुए, क्योंकि स्किल हो गई, एंटरप्रेन्योरशिप ना हुआ तो लोग जॉब कहां करेंगे, है ना, और अगर एंटरप्रेन्योरशिप हो गया यूनिट लग गए और स्किल ना हुई तो बात बनेगी नहीं। तो पांच में एक चीज कॉमन है, ये गवर्नमेंट के इनिशिएटिव है सारे के सारे, है ना, इसमें स्किल इंडिया भी आ रहा है, इसमें स्टार्टअप इंडिया भी आ रहा है, इसमें मेक इन इंडिया भी आ रहा है, इसमें डिजिटल इंडिया भी आ रहा है ना, ये डिफरेंट स्कीम्स हैं टू प्रमोट, उनको प्रमोट करने के लिए, विच विल बी टॉकिंग इन द लास्ट सेशन, उस पर बात करेंगे, ठीक है। चले आगे, यहां तक ठीक है जी, पांच वो पांच ये है ना, पांच क्या पांच थे, पांच पहले थे आपके टारगेट्स, कौन कौन से टारगेट थे पांच, प्राइवेट जॉब, ठीक है जी, पांच भूलोगे तो नहीं अब कभी, और पांच गवर्नमेंट के इनिशिएटिव क्या है पता चल गया आपको, मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, इससे पहले इंटरप्रेट पे जाऊंगा एक और बात करता हूं, पांच वाली फिर बात, वी वेंट टू डॉक्टर अब्दुल कलाम, अब्दुल कलाम वेरी वेरी रिस्पेक्टेबल पर्सन है ना, उन जैसा कोई बंदा होएगा ही नहीं, प्रेसिडेंट की कुर्सी छोड़ने के बाद पूछो क्या करना है तो बंदा कहता है अब कुछ और ढूंढना है, एंड ही वॉज अ पर्सन जिनको पूछा था कि आफ्टर फाइव ईयर ऑफ प्रेसिडेंटशिप नाउ व्हाट डू यू वांट टू डू, तो कहते जी आई वांट टू बी टीच स्टूडेंट्स ऑफ द स्कूल एंड व्हाट सब्जेक्ट, साइंस, साइंस पढ़ाना चाहता हूँ, और जो कमाल किया उन्होंने टेक्नोलॉजी में काम किया पूछो ना। तो वी वेंट टू हिम एंड एक सिंपल क्वेश्चन, इसलिए अभी बात नहीं करनी थी, पहले बात कर रहा हूँ, जान के बात कर रहा हूँ कि आपको पांच एक और कनेक्ट कर दूँ जो आप भूलोगे नहीं कभी नहीं। तो हमने उनसे पूछा सर कि आने वाले टाइम पे फ्यूचर ऑफ द नेशन विद फ्यूचर ऑफ द इंडस्ट्रीज बताओगे आप क्या होगा, तो उन्होंने बोला जी इंडस्ट्रीज तो आज की डेट में पूरे हिंदुस्तान में कौन सी चल रही है जी, कौन सी चल रही है, सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर, ये जितना है ना जियो से लेके है ना, ये एयरटेल से लेके, ये जो मर्जी आप ले लो, ये सारा का सारा क्या है, ये है सर्विस है, सर्विस सेक्टर में फायदा ज्यादा नहीं होता बेटे, फायदा कोई दूसरे ले जाते हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज, आईबीएम हो गया है ना, जो भी आज देख लो आप व्हाट्सएप से लेके जो मर्जी उठा लो, वो पैसा तो वही कमा रहे हैं, हमें पता भी नहीं चलता क्या कमा गए ना। तो उनको पूछा हमने मैन्युफैक्चरिंग में, तो उन्होंने पांच फ्यूचर इंडस्ट्रीज बोली पांच, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है पांच, ठीक है। हमने पूछा जी पांच कौन कौन सी इंडस्ट्रीज, फाइव फ्यूचर एफ से स्टार्ट होता है, फाइव फ्यूचर एफ से स्टार्ट होता है, और पांचों इंडस्ट्रीज कहते हैं एफ से, हमने कहा क्या बात करते हो आप है ना, कहते पांच इंडस्ट्रीज आने वाले टाइम पे छा जाएंगी पूरे हिंदुस्तान में, हमने कहा कौन कौन सी इंडस्ट्रीज, तो कहले उन्होंने पहले बोली फूड टेक्नोलॉजी, खाने पीने की इंडस्ट्री छा गई आज, कहीं चले जाओ खाने पीते जाओ खाई जाओ मजा आ जाता है ना, है ना, ठंडा क्या गर्म क्या, और आज मैकडोनल्ड से लेके है ना यू नेम एनी बॉडी, आज खाने के लिए कमाल है ना, घर में चीज सस्ती मिलती है तब भी हम नहीं ये नहीं है ना, हम तो बाहर की खाएंगे ना, चाहे वो पिज्जा है चाहे कुछ है ना, तो आटा महंगा हो गया रो पड़ते हैं, पर पिज्जा 9999 रुपए का भी हो तब भी हम नहीं रोते। तो पहली इंडस्ट्री उन्होंने बोली कौन सी, फूड टेक्नोलॉजी, खाने के लिए, आज देख लो आप जहां भी देखो खाना है जी, खाना ही खाना। उसके बाद हमें बोले सेकेंड इंडस्ट्री, तो कहते जी अगेन स्टार्टिंग विद एफ, कौन सी इंडस्ट्री है बताओ, स्टार्टिंग विद एफ, तो हमने पूछा पहली फूड, सेकेंड कहते फैशन, है ना जी, फैशन कमाल हो गया ना, है ना, फैशन तो कमाल हो गया, और इसमें सबसे ज्यादा कमाल किसने कर दिया, लड़कियों ने, है ना, लड़कियों तो कमाल कर दिया ना, अब हमारे पास किसी भी चलो अपने पापा के पास अंकल के पास कोई यहाँ टीचर भी उनसे जाके देखना, पेंट के रंग चार पांच ही होंगे, या काली या ग्रे या ब्लू है ना, या कुछ ऐसी ब्राउन जैसी कुछ और, पर 50 लड़कियों खड़ी कर दो उनके सूट का कलर कोई बता दे, ये स्काई ग्रीन नहीं वो ग्रीन ये वो ऐसा पता ही नहीं 50 लड़कियों के, आज फैशन है ना, फैशन में छा गए, और फैशन क्या है, इट स्टार्ट फ्रॉम बॉटम टू टॉप, बिंदिया शुड मैच विद माई है ना दिस,
और दिस शुड मैच विद माय दिस, है ना, और दिस शुड मैच माय विद, है ना, साथ साथ जुतियां लेती हैं साथ में, है ना, कि 7 दिन हम डालेंगे ये, है ना, हमारे टाइम पे एक जुती मिलती थी, कह रहे 2 साल से पहले तोड़ी तो तेरे को तोड़ देंगे ना, है ना, और आज आप साथ साथ जुतियां लेते हो ना, कि इस सूट के साथ ये जुती, इस सूट के साथ ये जुती, है ना, और आज हमारे घर में भी हो चुका है, पगड़ी वो बांधनी जो मैं सलवार डालूंगी, है ना, आज हमारे कोई जगह पे ना कि, है ना, ये चल रहा है मैच, है ना, शादी पे जा रहे थे पता चलता है ये किसकी बीवी है, क्योंकि उसकी सलवार के साथ उसकी पगड़ी मैच करती है ना, है ना, पता चलता है जी, है ना, है ना, तो ये आज फैशन टेक्नोलॉजी छा गई है। दूसरी फैशन टेक्नोलॉजी स्टार्टिंग विद एफ, तीसरी इंडस्ट्री कौन सी है, एफ से, है जी, तीसरी इंडस्ट्री है जी, खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ, फिर किसी के कान में जाके चुपचाप बोल दो, है ना, मैडम कहते क्या मोटे हो गए, है ना, हाँ, इतना बोल रहा है शाम को फिटनेस इंडस्ट्री ऐसे ऐसे ऐसे, ना, जिम से लेके स्पा से लेके सब कुछ छा गए, है ना, छा गए जी, आज फिटनेस इंडस्ट्री छा गई, आज ये स्टेटस सिंबल बन चुका है, किस जिम में जाता हूं, किस स्पा पे जाती हूं, ये हो चुका है। तो तीसरी इंडस्ट्री कौन सी, पहली पहली फूड फिटनेस, है ना जी। तो आज जिससे दुश्मनी निकालनी है बता दो, किससे निकालनी, बस बोलना 2 मिनट, 2 बंदे आके बोल दो मोटी हो गई है, मोटी हो गई, और बेचारी मोटी ना भी हुई तो मोटी कर दो उसको, है ना, और आज, है ना, आज जहां मर्जी चले जाओ, और वो स्पा चल रहा है, पता नहीं क्या कुछ चलता है, सोना बात, दो बात, तीसरा बात, पता नहीं क्या बात, बात वैसे लेना ही है, पर वहां जाके जी हम सोना बात लेंगे, हम वो बात में आज वो चल रहा है ना, चल रहा है बेटा, इट इज गोइंग ऑन, है ना। तो आज शाम को किसी घर में चल जाओ, यंगस्टर मिलता ही नहीं, कह रहे कहां है, जिम जिम, है ना, तो जिम का भी हाल वही है कि है ना, साइकिल चलाने जाते हैं गाड़ी में, ना, ये सच्चाई है। तो आज फिटनेस, है ना, फिटनेस हो गया, और फिटनेस को तो आज जितनी पतली पतली लड़कियां बैठी हो ना, आपके लिए तो अपॉर्चुनिटी, कल चले जाओ 36वें घूम लो यहाँ पे, कितने मोटे मिल जाएंगे, बस उनको बोलो अपना जैसा कर दूं, है ना, उससे होना तो कभी भी नहीं है, तो उसको वो बोलेगा हाँ कर दे, है ना, और उसके बाद आप सेब खा रहे हो तो क्या बन गए, पर्सनल ट्रेनर, है ना, आज घरों पे पर्सनल ट्रेनर रखे हैं, 15,000 रुपीज, 20,000 रुपीज दे पेइंग, और वो करती क्या है, छलांग लगा ऊपर नीचे, हस्बैंड वाइफ है, चल रहा है। फूड फैशन फिटनेस, तीसरी इंडस्ट्री कौन सी है, अगेन स्टार्टिंग विद, चौथी इंडस्ट्री अगेन स्टार्टिंग विद एफ, एंड दैट इज ए फन इंडस्ट्री, फन इंडस्ट्री, फन। हमारे टाइम पे जो था फन की जरूरत नहीं पड़ती थी, क्यों, क्योंकि मैं अपने दोस्त के यूं कंधे पर रखा सिर, और उसको बोलता था मुझे खुशी हुई, शेयरिंग हो गया, फिर बोलते थे मुझे दुख हुआ, शेयरिंग हो गया, दुख कम हो गया, खुशी। आज आपको बेचारों को वो कंधा ही नहीं मिलता, इट्स अनफॉर्चुनेट, यू नॉट गेट कंधा, मुझे कंधा मिला, मैंने यू रखा, है ना, तो उसे पूछा क्या हुआ, मैंने कहा साइकिल ली, कितना बधाइयां, मैं कहा फिर, वो कहता है झूठा कब देगा, है ना, झूठा कब देगा। और आज किसी के यू मोटर पे रखा और उसको बोला का ली, और बोल रहा है कब ठुकेगी, जेलस है जी, जेलस, खुशी बताई तब जेलस, है ना, वो उसके घर कुछ होने वाला है, परमात्मा करे लड़की हो, लड़की हो, जैसे उसकी लड़की होती है लड़का होगा, ना, क्या सोचते रहते हैं हम, ना, इट इज हैपनिंग, वी आर सो सैडिस्ट, है ना। तो क्या हो चुका है, फन, आज फन है ही नहीं, तो फन क्या हो गया, फन सिटी बन गया, है ना, बन गया ना जी। और फन के लिए आजकल वो गेम्स जोन बन चुका है ना, क्यों बन चुका है, क्योंकि आज वो स्ट्रेस इतना बढ़ चुका है यहाँ पे, इतना बढ़ चुका है यहाँ पे स्ट्रेस पे, इसको फिर पक्के के साथ हम करते हैं इसका कॉम्बिनेशन, ना, दैट्स रॉन्ग बेटे, एवरी डे पढ़ोगे आप तो पढ़ो, कितने पढ़े लिखे लोग रोज वो सुसाइड करते हैं, क्यों करते हैं, स्ट्रेस, और स्ट्रेस किसने लिया, आपने दिया नहीं, लिया, ऐसी लेनी नहीं है, ये तो फेंकनी है बात, पर वो कहते हैं कि आज फन इंडस्ट्री, और फन नाचने से गाने से ये सब कुछ चल पड़ा है ना, ये फन इंडस्ट्री चौथी इंडस्ट्री चल रही है, चल रही है ना। किसी शॉपिंग मॉल पे चले जाओ, इलांटे पे चल जाओ, फूड मिल रहा है, फैशन भी मिल रहा है, फन भी मिल रहा है, फिटनेस भी मिल रहा है, और पांचवा इंडस्ट्री जो है ये भी बहुत बढ़िया इंडस्ट्री है, और कहते हैं ये भी एफ से स्टार्ट होती है, और हमने पूछा कौन सी, तो कहते हैं फाइननेस, सुंदरता की इंडस्ट्री, फाइननेस, नेल लगाने हैं 3-3 घंटे 4-4 घंटे हिलना नहीं है, है ना, और वो नेल के ऊपर निकालना है ना, तो चाइज बना हुआ पूछा ना। आज शादी के लिए हमारे टाइम पे पंडितों से पूछते थे, पंडित जी बताओ कौन सी डेट है, और आज
हमारी लड़कियां जो है जाके पूछ के आती है अपनी ब्यूटी पार्लर वाले से, है ना, कि कब देगी मुझे, है ना। और सुबह 4 बजे गुरुद्वारे जाए ना जाए, मंदिर जाए ना जाए, 4 बजे वहाँ पहुंच जाती है पार्लर वाले के पास, और जब निकलती है 2 घंटे के बाद 3 घंटे में, उनको अपनी शक्ल नहीं पता है ना कि हम कैसे है ना। और आज ये बन चुका है ना, मैं उस दिन जा रहा था एक शादी में, तो 3B1 में एक वाइफ कहती 2 मिनट रोकना 2 मिनट रोकना, मैंने कहा पता नहीं क्या बात होगी, कहते कुछ पैसे हैं, मैं कहते दे दो 1000 रुपया दे दो, गई आ गई 10-15 मिनट के बाद या 1 घंटे के बाद आ गई, कहती चलो चले, मैं कहा ठीक है, कहाँ गई थी, कहती बस जाई, मैं कहा पैसे वापस, कहते लग गए, मैं क्या लेके आई, कहती देख नहीं गई मेरी, और मैंने कहा क्या देखो, कहती है जूड़ा नहीं करवाया देखो, है ना 1000 रुपये का, है ना, अब 1000 रुपये का है ना जूड़ा करवा के आ गई, मैंने कहा मेरे से करवा लेती है ना, ना? तो आज वो जुआ थोड़ी देर में खुलने वाला है ना, खुलेगा ना जी, ये मेहंदी लगने के बाद है ना, मेहंदी की रात लड़कियां मेहंदी लगाती थी, आजकल तो पहले बुक कर देते हैं मेहंदी वाले को ना, ये क्या बन गया, ये फाइनेस, फाइनेस, ये 5 इनेस थी। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट हमें आंसर एक और मिला डॉक्टर अब्दुल कलाम से, वो कहते इनको चलाने के लिए 60% ऑफ द इंडस्ट्रीज आर गोइंग टू बी सेटअप बाय अगेन एफ फीमेल। कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज है, लेडीज टेलर थे ना, आप भी जाते थे, हमारे मदर भी जाते थे, हमारी बीवी भी जाती थी, लेडीज टेलर के पास जा रही हूँ, कौन है, मोहम्मद इकलाम, यासुफ है, ये वो सो, पर आज कहती है मैं जा रही हूँ, कहाँ जा रही है, बुटीक जा रही हूँ, बुटीक आ गई, आगे किसने किया, लड़कियों ने, 3 प्रोजेक्ट थे, एक हैंडीक्राफ्ट का, एक फूड का, एक फैशन का, ये 3 प्रोडक्ट जो थे लड़कियों के थे, लड़कों का दे दिया आपने, कहीं भी जाओ रोटी कौन बना रहा है, आदमी लोगों के लिए बनाता है, घर आ गया बीवी को बनाओ ये रोटी, है ना, ये चल रहा है, घर में क्यों नहीं बनाता वो, हमने छोड़ दिया। और आज होने पड़ा, आप यहां से जाओ कुल्लू साइड जाओ, मनाली जाओ, रास्ते में बेटे रात को 12 बजे 12:30 बजे 1 बजे आप किसी रेस्टोरेंट ढाबे को रुक जाओ, तो ढाबा इज बींग मैनेज बाय विमेन बना रही, कितना कॉन्फिडेंस हो गया, फैमिली रुक रही है वहां पे, कहते क्यों रुक रही है, क्योंकि लड़की सर्व कर रही है, लड़की का मालिक है, तो यहाँ पे कोई बदमाशी नहीं होगी, दारू नहीं चल रही होगी, है ना, अरे डर लगता था हमेशा, आज वो नहीं चल रहा, क्योंकि लड़कियों के ऊपर इतना भरोसा तो है ही है ना। तो आज 5 इंडस्ट्रीज, कितनी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज, और ये किसके लिए बनी है, आपके लिए, पर अगर आप ना करो तो बात बनने वाली है, नहीं बनने वाली है, कौन सी, फूड, फैशन, फिटनेस, फन, फाइननेस, 5 इंडस्ट्रीज। अब 5-5 का कंबिनेशन भूलना नहीं है, अब 5 ही इंडस्ट्रीज होगी। माई डॉटर वॉज ए स्टूडेंट ऑफ दिस कॉलेज, ठीक है, उसे इकोनॉमिक्स किया, उसे एम ए किया, फिर उसकी अपने शादी कर दी, फिर वो भाग गई कनाडा, टोरंटो में बैठी है, मैं करके रही है, कहती बस एक्सप्लोर कर रही हूँ, क्या एक्सप्लोर कर रही है, डिजाइनर फर्नीचर, स्टूडियो बना रखा है यहाँ पे मोहाली में, एंड शी इज सिटिंग ओवर देयर, ऑस्ट्रेलिया एक्सप्लोर कर रही है, कहीं और कर रही है, कर कुछ एम बी भी रही है वहाँ पे, पर कहती मैं आऊंगी जब वापस तो फिर कमाल कर दूंगी, क्योंकि आज आपका ड्राइंग रूम का साइज क्या है अकॉर्डिंग टू दैट डिजाइन हो रहा है ना, बन रहा है ना आज। और वो फर्नीचर हम तो हैरान हो जाते हैं कि वो फर्नीचर क्या है, वो हमारा जो सन इन लॉ है उसने एक 2 कनाल का बड़ा घर बना रखा है डिजाइनर, वहां पे लोग जाते हैं पार्टियां करते हैं। आज आइडियाज कोई भी लेके आ जाओ, कमाल है आइडियाज, सोचे नहीं कभी वो आइडियाज लेके आ गए लोग, है ना, वो कर रहे हैं, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप में तो कमाल है। और ऐसा है, ऐसा नहीं है कुछ नहीं, सबसे बड़ी बात यह है कि दुनिया की किसी फील्ड की बात करो वहां ग्रोथ ऐसे है, ऐसे मैडम हेड ऑफ डिपार्टमेंट है ना, नीचे असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर नीचे लेक्चर जो भी होंगे वो देखते हैं, जब मैडम ऊपर जाएंगे है ना, मैडम ऊपर जाएंगे, नीचे वाले भी मैडम जो आपके निशा भार्गव वो इकोनॉमिक्स वाले ही है ना, है ना, इकोनॉमिक्स वाले, तो जब वो ऊपर जाएंगे तब दूसरे को मौका मिलेगा, ये सब जगह होता है। तो रोज हम दुआ करते हैं, यहाँ नहीं करते पर बाहर दुआ करते हैं, ए ऊपर वाले को ऊपर उठा, है ना, है ना, वो ऊपर नहीं तो ऊपर उठा, है ना, है ना, वो करते हैं। बट एंटरप्रेन्योरशिप में ये नहीं है, एंटरप्रेन्योरशिप ऐसे चलता है, ऐसा ऐसा चलता है बेटे, है ना, ऐसा एक काम शुरू किया आज 7 काम कर रहे हैं, एक काम स्टार्ट करो, ग्रोथ इज लाइक दिस, ऐसे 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 मूव करते हैं, इट हैपेंस ओनली इन इंडस्ट्री, एंटरप्रेन्योरशिप में होता है, कहीं और होता ही नहीं, इससे बढ़िया क्या हो सकता है। और इसमें कोई फिर आगे जो बात करता हूं मैं, हाँ जी बेटे चलें आगे थोड़ा सा, ये प्रेजेंटेशन को लेके आता हूं आपको थोड़ा सा,
ये मैंने डाटा आपको दे दिया, इसको ज़्यादा नहीं बोल रहा है ना, ये अब नंबर बढ़ चुका है 70%, ये याद रखना एक और, हाँ जी 70% ऑफ द पॉपुलेशन बिलो लेस 35 ईयर्स, यंग इंडिया, दुनिया को कोई कंट्री नहीं बुलाया था यंग, इंडिया इज द यंग, बट हमारा यंग बेचारा अनफॉर्चुनेटली आइडल बैठा हुआ है, और काम करने वाले आज भी वो है ना वाइट दाढ़ी वाले बैठे हों तो फिर बात बनेगी नहीं। दिस 25 मिलियन पीपल दे आर एडेड एवरीवेयर। एक मीटिंग में मैं बैठा था तो एक साउथ